نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح کتاب الوضو وضو کا بیان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ توبہ کرنے والوں اور پاک صاف رہنے والوں کو محبوب رکھتا ہے اللہ کا ایک محبوب عمل اور اللہ کے محبوب اور پسندیدہ بندوں کی صفت پاکی اور طہارت کا اہتمام حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں الطہور شطر الایمان کہ طہارت نصف ایمان ہے اور یہی وجہ ہے کہ طہارت اللہ کا محبوب عمل ہے اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کے بعد کی جو دعا سکھائی اس کے الفاظ کیا ہیں اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین اللہ ہمیں توبہ کرنے والوں اور ہمیں پاک صاف رہنے والوں میں سے بنا دے تو یہ پاکی اور طہارت اتنا اللہ کا پسندیدہ اور محبوب عمل اور پاک صاف رہنے والا اللہ کا محبوب اور پسندیدہ صاحب ایمان بندہ اللہ نے صرف اس کو پسند کرنے کا تذکرہ نہیں اللہ نے پاکی اور طہارت کے حاصل کرنے کے طریقے بھی قرآن اور حدیث کے ذریعے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے ہیں اور پاکی اور طہارت کے تین بنیادی طریقے وضو غسل اور تیمم انشاءاللہ ہم وضاحت سے کتاب الوضو کتاب الغسل اور کتاب التیمم میں ان کے احکامات اور ان کے سارے آداب جو ہیں وضاحت سے پڑھیں گے وضو سب سے بنیادی اور سب سے بیسک پاکی اور طہارت کا عمل جو ایک انسان بار بار دن میں کرتا ہے غسل تو حاجت کے وقت کرنا ہے لیکن وضو تو اس کو بار بار کرنا ہے اور وضو کتنا افضل عمل ہے کتنی فضیلت ہے اس کی کچھ احادیث لکھ بھی لیجئے ذہن نشین بھی کر لیجئے یاد بھی کر لیجئے تاکہ وہ لوگ جن کو وضو کرنے میں کچھ سستی ہوتی ہے اور وضو کو کچھ تھوڑا سا بوجھ سمجھتے ہیں اور گرانی دل میں آتی ہے شیطان کے وسوسوں پر تو یہ وضو کی فضیلت کو ضرور ہی سمجھ لیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا کہ وضو نماز کی کنجی ہے اور نماز جنت کی کنجی ہے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرح بنا سنوار کے یعنی بڑے اہتمام اور بڑی پرفیکشن کے ساتھ وضو کرتا ہے اور پھر اس کے بعد دو دعاؤں کا تذکرہ فرمایا کہ وہ دوسرا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ دوسرا کلمہ پڑھتے ہیں اور پھر وہ دعا جو بھی میں نے آپ کو بتائی اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین پڑھتا ہے تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں یہ وضو کی فضیلت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ایک مثال دے کر سوال کیا پوچھا گیا
कि क्या अगर एक एक शख्स के घर के बाहर कोई नहर जारी हो और वो दिन में 5 दफा उस नहर में उतरकर गुसल करे तो क्या उसके जिस्म पर कोई मैल कुचैल बाकी रह जाएगा? सहाबा इकराम ने फरमाया कि ये क्यों कर मुमकिन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिल्कुल यही मामला एक मुसलमान के वजू का है कि जब वो दिन में 5 दफा नमाज के लिए वजू करता है तो उसके जिस्म और उसके बदन की सारे गुनाह की मैल कुचैल जो है वो धुल के साफ हो जाते हैं। वुजू गुनाहों की बख्शिश का जरिया है। एक तवील हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुनाहों की बख्शिश का मामला वुजू के साथ मंसूब करते हुए खबर दी। मैं उसका मफहूम आपको पहुंचाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स वुजू करता है तो जब वो हाथ धोता है तो उसके हाथों के गुनाह यहां तक कि उसके नाखूनों के नीचे तक के गुनाह झड़ जाते हैं। जब वो मुंह धोता है, कुली करता है तो उसके मुंह के गुनाह, नाक पे पानी डालता है तो नाक, जब चेहरा धोता है तो चेहरे के गुनाह, यहां तक के हदीस में आता है कि उसके पलकों के नीचे से भी गुनाह झड़ जाते हैं। जब वो अपने बाजू और अपने पांव धोता है तो भी उसके गुनाह झड़ जाते हैं। तो गोया ये वुजू है, जो एक्सपोज्ड बॉडी पार्ट्स हैं यही बुनियादी तौर पर वो गुनाह के आज़ा हैं। कोई शख्स गुनाह करता है तो अपनी नज़र के साथ, अपनी ज़बान के साथ, अपने हाथ पांव के साथ गुनाह के जो आज़ा हैं वो सब वुजू में धुलते हैं। ये एक्सपोज्ड बॉडी पार्ट्स ये वो हैं जो मैले कुचैले और गंदे और गर्दो गुबार और मैल कुचैल से भी आलूदा होते हैं और यही वो आज़ाए गुनाह भी हैं। तो गोया वुजू इनको साफ सुथरा करके, इनको उजला और मैल कुचैल से भी दूर करके साफ सुथरा भी कर देता है, बावकार भी बना देता है मोमिन को, और साथ साथ इन्हीं एक्सपोज्ड बॉडी पार्ट्स और आलात गुनाह के गुनाह भी झाड़ देता है। हदीस मुबारका के वो अल्फाज भी जहन नशीन कर लीजिए, उसे मिलती जुलती हदीस हम यहां पे भी पढ़ेंगे। सही हदीस के अल्फाज हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अहमद हूँ, मैं माही हूँ, मैं आकिब हूँ, मैं हाशिर हूँ, सबसे पहले मुझे मैदान खशर में हाजिर किया जाएगा, मैं अपने हौज पर वारिद होऊंगा और मैं अपनी उम्मत के अफराद को उनको पहचान के उनको हौजे कौसर के पानी से उनको पानी पिलाऊंगा। और आपने खुशखबरी दी कि जो उसके पानी को पी लेगा उसको प्यास नहीं लगेगी और जो उसके पानी से महरूम रह गया उसकी प्यास कभी नहीं बुझेगी। सहाबा इकराम ने फौरन ही पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस दिन आप हमें कैसे पहचानेंगे? आपने फरमाया, मुहज्जलीना मिन आसारिल वुजू, मैं तुम्हें तुम्हारे वुजू के आज़ा के चमक की बुनियाद पर पहचानूंगा। अब तुम में से जो चाहे अपने वुजू की चमक को जितना चाहे बढ़ा ले। तो ये वुजू के आज़ा हैं जो कयामत के दिन चमकेंगे, और फिर सिर्फ चमकेंगे नहीं, ये वुजू के आज़ा कयामत के दिन गवाही भी देंगे उनके ईमान की, उसके इस्लाम की, उनकी पाकी की, उनकी तहारत की, उनकी नमाजों की हिफाजत की वो गवाही भी देंगे। और फिर ये वुजू के आज़ा ही हैं कि हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुरान ने बताया, कुरान के अल्फाज हैं कि वो जो जन्नती हैं उनको सोने और चांदी के कंगन, अल्फाज है युहल्लौना, वो खुद नहीं पहनेंगे, वो ऐसे जैसे शहजादियां और महारानियां बन के बैठी होंगी और उनको पहनाए जाएंगे। क्या पहनाया जाएगा? असाविरा मिन अज़्ज़हबी वल फिज़्ज़ा, उनको सोने और चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे। कहाँ कहाँ तक? जहां जहां तक उनके वुजू के आज़ा पर पानी जाता था वहां वहां तक उनको सोने और चांदी के जेवरात से आरास्ता किया जाएगा। ये वुजू की फजीलत है। और फिर सबसे बढ़ के वुजू की फजीलत के लिए तो वो हयात तैयबा का वाक्या है। रावी फरमाते हैं कि आपने फजर की नमाज के बाद फारिग होने के बाद आपने हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला के कंधे पर हाथ रख के फरमाया कि बिलाल, तुम अपना कौन सा अमल ऐसा पाते हो कि जिसके बदले तुम अल्लाह सुबहाना तआला से सबसे ज्यादा अजर के उम्मीदवार और जो है तुम्हें तलबगार हो? तो हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला को जब इतनी बड़ी खुशखबरी आपने आगे दी कि कौन सा अमल है जिसमें तुम अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा अजर के तुम उम्मीदवार हो, क्योंकि मैंने बिलाल आज मैंने अपने कदमों के आगे जन्नत में तुम्हारे कदमों की आवाज सुनी।
हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया था कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक अमल है जो मैं मदावमत, हमेशगी, दवाम, परसिस्टेंस के साथ करता हूँ, क्योंकि हमने उस दिन ही किताबुल ईमान में पढ़ा था कि अल्लाह सुबहाना ताला को कौन सा अमल पसंद है जिसमें क्या होता है, अदवामुहु, जिस अमल में दवाम होता है। तो मेरा एक अमल है जिसको मैं हमेशगी से और दवाम के साथ करता हूँ कि मैं जब भी वजू करता हूँ मैं हल्के फुल्के कुछ नवाफिल अपनी इस्तेताअत के मुताबिक पढ़ लेता हूँ। ये क्या है? ये तहय्यतुल वुजू के नवाफिल हैं, तहय्यतुल वुजू के नवाफिल हैं कि जिनकी आसानी और जिनके दवाम की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सच्चे कानों के साथ सुना और अपनी सच्ची जबान मुबारक के साथ गवाही दी कि हज़रत बिलाल रजी अल्लाह ताला उनके कदमों की चाप उन्होंने जन्नत में सुनी। तो ये वुजू है, ये वुजू है, और ये वुजू की बरकतें और फजीलतें हैं। अल्लाह हमें ज़ौक और शौक के साथ, मेहनत और सही के साथ, लगन और तड़प के साथ, सुन्नत के एतमाम के साथ, और सबसे बढ़ के तकमील के साथ वुजू करने की तौफीक अता फरमाए। अब अहदीस पढ़ते जाएंगे तो इंशाल्लाह वुजू के हवाले से सारे अहकामात जो हैं वो समझ आते जाएंगे। बाब नंबर एक, वुजू के बगैर नमाज कबूल नहीं होती। अभी मैंने आपको बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस के अल्फाज हैं कि वुजू नमाज की कुंजी है और नमाज जन्नत की कुंजी है। गोया जब कोई शख्स बावजू है ही नहीं, और ये बात तो हम वाज़ेह तौर पर जानते हैं ना कि सारी इबादात के लिए, चाहे वो नोज़ा है, चाहे वो क्या उसका नाम है, रोज़ा है, चाहे नमाज है, इवन हज के लिए पाकी और तहारत की हालत ज़रूरी है। तो लिहाजा वुजू बगैर नमाज के, वुजू के बगैर नमाज कबूल नहीं होगी। हदीस नंबर 110, हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का वुजू टूट जाए उसकी नमाज कबूल नहीं होती जब तक वुजू ना कर ले। एक हजरमी शख्स, ये एक खास कबीले का शख्स है, वो हजरे मौत से आया हुआ, इसलिए उसको हजरमी कहा जा रहा है। एक हजरमी ने पूछा, ए अबू हुरैरा, हदस यानी बेवुजू होना क्या है, यानी कैसे वुजू टूटता है? उन्होंने फरमाया, फसाउन फसाउन, आप हदीस पढ़ें, फसाउन औ ज़ुरातुन, या ये कि कोई हल्की आवाज़ और या फिर बुलंद आवाज़ के साथ रफ़ाए हाजत के मकाम से हवा का खारिज हो जाना। तो यहाँ पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने हदीस के हवाले से नवाकिसुल वुजू का एक फैक्टर और एक वजह बताई, यानी कोई एक चीज़ जिसके साथ वुजू टूट जाता है। आगे चलने से पहले जब मैंने आपको ये कहा और हदीस भी ये बता रही है कि वुजू के बगैर नमाज नहीं, तो फिर नवाकिसुल वुजू की फहरिस्त, वो चीज़ें जिनके साथ वुजू में नुक्स आ जाता है, जिनके साथ वुजू टूट जाता है, उसको जानना ज़रूरी है। अगर मैं आपको मोटा सा तसव्वुर समझा दूं तो जो मोटा मोटा कॉन्सेप्ट है वो ये है कि सारे बॉडी के जो ऑरिफिसेस हैं, बॉडी के जिस्म के वो हिस्से जहाँ से कोई चीज़ खारिज होती है या दाखिल होती है, वो बॉडी ऑरिफिसेस से अगर कोई चीज़ खारिज हो या दाखिल हो तो अमूमी तौर पर वो वुजू टूट जाता है। अगर फहरिस्त बना लीजिए, रफाए हाजत या वॉइडिंग, यूरिन और मोशन का पास करना, या इस जिस्म के हिस्से से, वॉइडिंग के पार्ट से हवा का खारिज हो जाना, और अभी आपने देखा कि कौन सी हवा, हर हवा के खारिज होने से वुजू नहीं टूटेगा। बस औकात लोगों को मेदे की खराबी, तेजाबियत या कुछ और मेडिकल प्रॉब्लम्स होती हैं जिनकी वजह से बार बार फ्लेटस और विंड पास होता रहता है, हर हवा के खारिज होने से वुजू नहीं टूटेगा। वो हवा सही हदीस के हवाले से जिसके खारिज होने से या उस शख्स को आवाज आए और या फिर उसको बू यानी साउंड या स्मेल, दोनों चीजों में से कोई एक चीज हो या दोनों हो, तो इससे वुजू टूटेगा। रफाए हाजत और वॉइडिंग, जिस्म के उस हिस्से से हवा का खारिज होना या उन्हीं जिस्म के हिस्सों से किसी किस्म के खून या पीप का बह जाना, किसी कीड़े या पत्थर का खारिज होना, और या उन्हीं जिस्म के हिस्सों में किसी पाइप, किसी ट्यूब, जैसे कैथेटराइज वगैरह करते हैं या एग्जामिनेशन या मुआयने के लिए कोई आलात वगैरह दाखिल करते हैं, या डॉक्टरी मुआयने के लिए किसी ना किसी किस्म का जो चीज़ दाखिल की जाती है, तो इन तमाम चीज़ों के साथ वुजू टूट जाएगा।
इसी तरह खवातीन के हवाले से उनकी शर्मगाह से खून का आना, वो हैज है, निफास है, इस्तहाजा है, यानी एक्स्ट्रा मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग है, जिस पर इंशाल्लाह आगे जाके वजाहत से बात होगी। तो गोया खून का आना, पीप का आना, किसी कीड़े या पत्थर का खारिज हो जाना शर्मगाह से, या किसी ट्यूब का, पाइप का, किसी औजार का, या जो गायनेकोलॉजिकल एग्जामिनेशन है वो किसी भी तरीके से अगर किया जाता है, डॉक्टर का मुआयना, तो लिहाजा उससे वुजू टूट जाता है। इन तमाम जो मेडिकल एग्जामिनेशंस हैं डॉक्टर के जरिए की जाने वाली, उसके साथ गुस्ल वाजिब नहीं होगा, उसके साथ वुजू टूटेगा। इस्तंजा करने के बाद ताज़ा वुजू करने से नमाज अदा की जाएगी। इसी तरह फिर मुंह से पै का आ जाना अक्सर आयमा की राय में वुजू टूट जाता है। मुंह से बलगम का खारिज होना, हर बलगम या थूक नहीं, कुछ फुकहा की राय है कि अगर बलगम में खून की मकदार बलगम से ज़्यादा हो तो फिर वुजू टूटता है। कुछ आयमा के नज़दीक नाक से नकसीर के बहने से भी वुजू टूट जाता है। इसी तरह होश की खराबी, सो जाना, ऊँग का आ जाना, या बेहोश हो जाना, या गशी का दौरा, या मिर्गी वगैरह के दौरे से जिसमें इंसान को होश ही नहीं रहती, रफाए हाजत हो जाता है, यूरिन पास आउट हो जाता है, या इंसान को पता ही नहीं होता उस बेहोशी की हालत में कि उसके हाथ ने किस किस जिस्म के हिस्से को छुआ, तो इन तमाम हालतों में सोने, ऊंग, बेहोशी या गशी के दौरे में वुजू टूट जाता है। इसी तरह बगैर किसी रुकावट या आड़ के, बगैर किसी कपड़े, रुकावट या आड़ के डायरेक्टली अपनी शर्मगाह को छू लेने से भी वुजू टूट जाता है। ये नवाकिसुल वुजू की एक फहरिस्त है। इसके अलावा मैयत को गुस्ल देना, मैयत को गुस्ल देने से वुजू टूट जाता है। मैयत को गुस्ल देने वाले के जिस्म के ऊपर कुछ गंदगी के छींटे और नापाकी और पलीदगी वगैरह के पड़ जाने का इम्कान होता है। मुस्तहब और अफसल तो ये है कि मैयत को गुस्ल देने वाला खुद गुस्ल कर ले, लेकिन अगर वक्त, सहूलत और हालात मुयस्सर ना हो तो कम अज़ कम गुसल अगर ना हो पा रहा हो तो वुजू वाजिब है। मैयत को गुसल देने के बाद भी वुजू करना वाजिब होगा। तो ये कुछ हालतें हैं जिसमें नवाकिसुल वुजू हैं और वुजू टूट जाता है। जख्म से खून का बहना या पीप वगैरह के रिसने से वुजू नहीं टूटता। इंशाल्लाह इस पर आगे वजाहत से बात होगी। अब यहाँ पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमा रहे हैं कि अगर वुजू टूट जाता है तो नमाज नहीं होती। तो जब नमाज नहीं होगी, वुजू टूट जाएगा। कोई भी नवाकिसुल वुजू का मामला है, हवा खारिज हो गई, आवाज़ आ गई है, या बू महसूस हो गई है, तो वो नमाजी अपनी नमाज पढ़ता नहीं रहेगा, वो अपनी नमाज को तोड़ देगा। नमाज के तोड़ने का तरीका क्या होगा कि वो चाहे तशक्कुद में है, चाहे क़याम में है, जिस भी हालत में है, वो फौरन दोनों सलाम फेरेगा और नमाज की हालत से निकल जाएगा। गोया नमाज से निकलने का तरीका सिर्फ ये नहीं है कि जहां पे हैं बस वहां से फारिग हो जाएं और कहें कि नमाज, जैसे दाखिल एक प्रोटोकॉल के साथ तकबीर कह के हाथ बांध के हम नमाज का और अल्लाह की मुलाकात का आगाज करते हैं, तो उसी तरह उस नमाज से निकलने का भी एक बाकायदा प्रोटोकॉल है कि दोनों तरफ सलाम फेरा जाता है और जू ही हवा खारिज होगी। ये नहीं है कि अगर रकत आखिरी मुकम्मल होने वाली है तो हम ये कहें कि अब इसको पूरा कर लेते हैं और उसके बाद वुजू कर लेंगे, ऐसा नहीं है। जू ही वुजू टूट जाएगा, हम सलाम फेरेंगे, नमाज को तोड़ दिया जाएगा, क्योंकि उसके बगैर अब नमाज है ही नहीं, नमाज है ही नहीं, पाकी नहीं है तो नमाज है ही नहीं। हदीस और अगली अहदीस के हवाले से अगर कोई शख्स अपनी फर्दन नमाज पढ़ रहा है, अकेली नमाज पढ़ रहा है, तो वो जाके वुजू करेगा और फिर नमाज को दोहराया जाएगा। नमाज को दोहराने के हवाले से ये याद रखिएगा कि सिर्फ वो नमाज की रकतें जिसमें वुजू टूटा था वही दोहराई जाएंगी। अगर मिसाल देकर समझाऊं कि अगर वो खातून जो है वो जोहर की नमाज पढ़ रही थी और उन्होंने पहले चार सुन्नतें पढ़ ली, लेकिन जब वो फर्ज रकतें पढ़ रही थी तो दूसरी या तीसरी रकत में हवा खारिज हो गई, तो हवा के खारिज होते ही वो सलाम फेरेंगी, वुजू करेंगी, अब आके दोहराएंगी क्या? वो अपनी सुन्नत रकतें तो चूंकि पाकी की हालत में अदा कर चुकी हैं, उनको नहीं दोहराया जाएगा। सिर्फ
वो फर्ज रकतें जिनके दौरान उनकी उनका वजू टूटा था और वो कबूल पूरी नहीं हुई थी, वो सारी की सारी रकतें फिर पड़ी जाएंगी। ये नहीं होगा कि अगर दूसरी रकत के इख्तिताम पर वजू टूटा तो वो आखिरी दो रकतें सिर्फ पड़े, नहीं, नए सिरे से वो चारों रकतें जो सलाम के बाद शुरू की गई थी वो सब दोहराई जाएंगी। सारी नमाज नहीं, सिर्फ सलाम के बाद जिन रकतों में वजू टूटा था उनको दोहराया जाएगा। अगर बाजमात नमाज की हालत में वजू टूट जाता है तो भी मुक्तदी जो है वो अपना सलाम फेरने के बाद नमाज तोड़ देगा, नाक पर हाथ रख के। ये एक इंडिकेशन होगी बाकी मुक्तदियों को समझाने के लिए कि वो सफों के आगे से क्यों गुजर रहे। नाक पर हाथ रख के वो सफों के आगे से गुजर कर अपना वजू करेगा और फिर वापस उसी जगह पर नहीं जहां उसको जगह मिलेगी वहां, अगर जमात जारी है तो जमात के साथ और अगर जमात नहीं है तो अपनी बाकी की नमाज को दोहरा कर मुकम्मल कर लेगा। तो ये अदब है और ये नवाकिसुल वुजू है। बाब नंबर दो, वुजू की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्ही से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते सुना है कि मेरी उम्मत के लोग कयामत के दिन बुलाए जाएंगे जबकि वुजू के निशानात की वजह से उनकी पेशानी और हाथ पांव चमकते होंगे। अल्फाज देखें, मुहज्जलीना मिन आसार वुजू, उनके वुजू के आसार चमक रहे होंगे। आप जो कोई तुम में से अपनी चमक को बढ़ाना चाहता है उससे बढ़ा लेनी चाहिए। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान को इंश्योर कर लो, इतनी खुदा की खुदाई और इतनी मखलूक और इतना अजदहाम लोगों पर होगा, तो उस वक्त अगर चाहते हो, आप देखें कि इतने लोगों में से इम्कान है कि मिस आउट हो जाएं, लेकिन जिसके बहुत ज्यादा चमक रहे होंगे और फ्लोरेसेंट होंगे और बहुत ज्यादा ब्राइट और ल्यूमिनस होंगे तो उसके मिस आउट होने का इम्कान ही नहीं होगा ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर साकी कौसर और शाफी महशर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तुम अपने अपने वुजू की आज़ा की चमक को बढ़ाकर पहचान का इम्कान बढ़ाना चाहते हो तो तुम क्या करो, वो तुम कर लो। वुजू के आज़ा की चमक कैसे बढ़ेगी? हाँ, बना संवार के वुजू करना, बड़े जौक और शौक और मेहनत और सही के साथ वुजू करना, कोई सुस्ती और काहली ना करना, उसको बोझ और गिरान ना समझना, और फिर सबसे बढ़ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकम्मल सुन्नत के इत्तिबा में करना, वुजू के आज़ा को तीन बार अच्छी तरह ज्यादा धो के करना, और फिर ये कि ताज़ा वुजू करना, हर नमाज के लिए ताज़ा वुजू करना, हर वक्त बावुजू रहने की कोशिश करना, ये वो सारे के सारे फैक्टर्स हैं जो वुजू के आज़ा की चमक को इंशाल्लाह बढ़ा देंगे और ऐसे चमकेंगे और ऐसे ल्यूमिनस होंगे कि इंशाल्लाह पहचान का जरिया बनेंगे। अल्लाहुम्मा जालनी मिनल मुततहिरीन। बाब नंबर तीन, शख्स से वजू ना करे ता वक्ते हदस का यकीन ना हो जाए। ये इसलिए मना किया जा रहा है कि बहुत दफ़ा लोगों को एक वहम होने लगता है और वहम की वजह से, मेरे पास बहुत दफ़ा खवातीन आती हैं कि मेरी शर्मगाह से हवा खारिज हो जाती है और फिर मुझे लगता है मैं बार बार वजू करती हूँ, फिर मैं नमाज पढ़ती हूँ, फिर मुझे लगता है हवा खारिज हो गई है, फिर मैं वजू पढ़ती हूँ। तो इसको इसलिए रोका जा रहा है कि बस औकात शैतान ये वहम और इन अहम में भी डाल के नमाज में खलल अंदाज होता है। तो लिहाजा, और वैसे भी हमारा दीन इतना प्रैक्टिकल है, आप देखें कि बस औकात कुछ लोग वो जो कंपल्सिव ऑब्सेसिव डिसऑर्डर्स में पड़ जाते हैं और ऑब्सेशन हो जाती है और उनको वहम हो जाता है, तो उस खप्त और ऑब्सेशन और वहम से भी बचाने के लिए बताया जा रहा है कि सिर्फ वहम की बुनियाद पर नहीं तोड़ा वुजू जब तक यकीन ना हो जाए। और यकीन के लिए हवास खमसा के दो पैमाने सिखा दिए। हदीस नंबर 112, हज़रत अब्दुल्ला बिन जैद रजी अल्लाह ताला अन से रवायत है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स का हाल बयान किया जिसको ये ख्याल हो जाता था, यानी उसको बार बार लगता था कि मेरा वुजू टूट गया, कि नमाज में वो कोई चीज़ हवा का निकलना महसूस कर रहे। आपने फरमाया वो नमाज से उस वक्त तक ना फिरे जब तक हवा के निकलने की आवाज़ या बू ना पाए। दो डेफिनेट कन्फर्मेशन में से एक उसको सॉलिड कन्फर्मेशन नहीं होगी तब तक सिर्फ अपने ख्याल, अपने गुमान या अपने वहम की बुनियाद पर नमाज नहीं तोड़ेगा। बाब नंबर 4, हल्का वुजू करना। हदीस नंबर 113, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला का बयान है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए यहां तक के खुराटे भरने लगे, फिर आप बेदार हुए, नमाज पढ़ी और वुजू नहीं किया। कभी रावी ने यह भी कहा कि आप करवट पर लेटे यहां तक के सांस की आवाज आने लगी, फिर बेदार होकर आपने नमाज पढ़ी।
हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला की रवायत से ये जो हदीस है इसका डिटेल वाक़या अभी हम आज ही के सबक में इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ादे उनके हुजरे में रात को सोए और तहज्जुद के वक्त उन्होंने देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, और उस वक्त तहज्जुद की सारी सुन्नतें भी हम अभी पढ़ते हैं। आप उठे, आपने आंखें मली, आपने दुआएं पढ़ी, आपने जिक्र किया, और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपने हाथ धोए, मिसवाक की, और फिर आपने वुजू किया, और फिर आप तहज्जुद के लिए खड़े हो गए। तहज्जुद को अदा करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हमें पता है कि कभी आप फजर की दो सुन्नतों के बाद और कभी तहज्जुद की अपनी नवाफिल के बाद, आप कुछ देर के लिए इस्तराहत और आराम फरमाते थे और अपनी दाईं करवट पर लेट जाते थे अपनी थकावट को दूर करने, अपनी जिस्म अपनी आंख का हक देने के हवाले से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दाईं करवट पर लेटे और उनकी आंख लग गई और सो गए। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास इस बात की गवाही भी दी कि मैंने खराटे सुने, यानी वाकई डीप स्लीप में थे, और ये कि हैवी ब्रीदिंग की आवाज सुनी। तो ये उन्होंने इसलिए कहा कि इस बात की गवाही हो जाए और सनद हो जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए थे। लेकिन सोने के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बेदार हुए तो उठ के आपने फजर की जो दो सुन्नतें पढ़ी उससे पहले आपने वुजू नहीं किया। ये क्या था? कुछ मुहद्दिसीन के नजदीक एक तो ये कि ये भूल चूक का मामला था। कई दफ़ा ये होता है कि हमें लगता है कि हम तो भी सोए ही नहीं, हम तो सिर्फ लेटे थे, और हमें कई दफ़ा देखने वाला बताते हैं भाई तुम तो गहरी नहीं सोई हुई थी, तुम्हें तो ऊँगा ही हुई थी। तो लिहाजा हो सकता है एक इम्कान ये है कि बशरी तकाजों पर भूल चूक का मामला था, और दूसरी बात जो अक्सर मुहद्दिसीन ने इस हदीस की वजाहत में बयान की वो ये थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सोने की कैफियत के हवाले से बयान किया कि जब वो सोते हैं तो आपने फरमाया कि मेरी आंखें सोती हैं लेकिन मेरा दिल नहीं सोता। और ये बात जहन नशीन रखिएगा कि नबियों का और उम्मत के अफराद के मामले में बहुत से मामलात में कुछ फ़र्क होता है, इसीलिए अल्लाह की तरफ से अहकामात में भी फर्क है। इसमें इंशाल्लाह आगे बात होती रहेगी। जैसे हम देखते हैं कि नबियों के हवाले से हमें पता चलता है कि नबियों के जिस्मों को कब्रों की मट्टी नहीं खाती लेकिन आम इंसान के जिस्मों को खा जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तहज्जुद की नमाज गोया एक अंदाज में फर्ज समझी गई, बाकी उम्मत के लिए नाफिला बना दी गई। तो नबियों और बाकी उम्मत के अफराद की हालत और कैफियत में भी फर्क है और अहकामात में भी फर्क है। तो इस हदीस के हवाले से जो आपने फरमाया कि मेरी आंखें सोती हैं और मेरा जिस्म नहीं सोता, तो गोया नींद की वजह से वुजू का टूटना तो इसीलिए होता है ना कि आंखें और दिल दोनों सो जाते, आंखें और दिल दोनों सो जाते, और दिल का सोना का मतलब इंसान हवास, उसका जहन, उसका ब्रेन ही बिल्कुल कॉन्शियस नहीं रहता और उसको पता ही कुछ नहीं होता हाथ कहाँ जा रहा है, कहाँ वुजू टूट रहा है। तो लिहाजा इसलिए जिसकी आंखें भी सोती हैं और उसका दिल भी सोता है उसका वुजू तो सोने से टूट जाता है, लेकिन मुहद्दिसीन के नज़दीक चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी आंखें सोती है मेरा दिल नहीं सोता, इसलिए सोने से उनका वुजू नहीं टूटता था, और ये लचक और छूट जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास थी। बाब नंबर 5, मुकम्मल वुजू करना। हजरत उसामा बिन जैद रजी अल्लाह तआला अन्ह से रवायत है, ये कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो गुलाम जो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने उनको निकाह के बाद तोहफ़तन दिए, हजरत जैद बिन हारिस रजी अल्लाह तआला अन्ह, जिनको आपने अपना मुंह बोला बेटा भी बनाया, और फिर ये उनके बेटे हैं। इनका लकब हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत शदीद मोहब्बत करते थे। कितने वाकयात आते हैं कि एक टांग पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासे और दूसरी तरफ हजरत उसामा बिन जैद तशरीफ़ फरमाए, आप उनके सरों पर हाथ फेर रहे होते थे, उनके बालों की खुशबू सूंघ रहे होते थे, उनके सरों पर बोसे दे रहे होते थे, और फिर हाथ उठा के दुआ कर रहे होते थे, इलाही मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत कर। तो ये हजरत उसामा बिन जैद रजी अल्लाह तआला ने जिनका कब क्या है हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं गाहे बगाहे जो रावियान हैं इनका भी थोड़ा थोड़ा तारुफ करवाती रहूंगी ताकि हमें सीरत सहाबा का लेक्चर भी साथ साथ ही अपने दौरे हदीस में मिलता रहे। वो रवायत करते हैं कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अराफात से लौटे, जब घाटी में पहुंचे तो उतर कर पेशाब किया। ये कौन से मौके की हदीस है? मदनी दौर है, हज्जतुल विदा का मौका है, गोया 10 हिजरी है, यौम उर्फा है, यानी 9 ज़िलहज है। 10 हिजरी, 9 ज़िलहज,
यौमे उर्फा का दिन वक्त कौन सा है? मैदाने अरफात से रवानगी और मजदलफा की तरफ सफर करने का मौका। आपको मालूम है कि जब हम इस बात को जानते हैं कि जब मैदाने अरफात में हाजी जुखर और असर की नमाज जमा करके अदा कर लेते हैं, तो असर के बाद वकूफ़ अरफात है और किबला रू होकर तमाम हाजी तीसरा कलमा पढ़ते हैं, इस्तग़फार करते हैं, बख्शिश तलब करते हैं मगरिब के वक्त तक, और फिर मगरिब की आज़ान सुनने के बाद बग़ैर नमाज अदा किए, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यहाँ से भी साबित है, बग़ैर नमाज अदा किए हुए हाजी तलबिया पुकारते हुए सवारियों पर पैदल अपने हालात और इस्तेआत के मुताबिक मुजदलफा की तरफ यानी मशरिल हराम की तरफ रवाना होते हैं, जहां उन्होंने रात का क़याम करना है। वही कैफियत है जो वकूफ़ अरफात के बाद नौ ज़िलहज को मैदान अरफात से जुहर और असर जमा करके पढ़ने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब अदा किए बगैर अब मजदलफा की तरफ रवाना है। रास्ते के सफर में आपने रफाए हाजत की और फिर आपने वजू किया, तो ये वो वक्त है। लेकिन आपने वजू फरमाया और पूरा नहीं किया, यानी हजरत अब्दुल्ला बिन हजरत उसामा बिन जैद फरमाते हैं कि आपने हल्का वजू किया। ये छोटे छोटे टीन एजर बच्चे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफर हज में, लेकिन कितना कीनली आपकी सुन्नतों को ऑब्जर्व कर रहे हैं और कितना फाइन तरीके से इसको याद करें। आपने हल्का वजू किया। मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज का वक्त करीब है। कौन सा वक्त था? ये मगरिब का वक्त था। हजरत उसामा बिन जैद रजी अल्लाह तआला को इस बात पर हैरत हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हल्का वजू करें और अभी तो नमाज का वक्त आ रहा है। मैं भी इसका मतलब बताती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज आगे चलकर पढ़ेंगे। फिर आप सवार हुए, जब मजदलफा आए तो उतरे और फिर पूरा वुजू किया। फिर नमाज की तकबीर कही गई और आपने मगरिब की नमाज अदा की। इसके बाद हर शख्स ने अपने ऊँट अपने मकाम पर बिठा दिए। फिर इशा की तकबीर हुई और आपने नमाज पढ़ी और दोनों नमाजों के दरमियान नफल वगैरह नहीं पढ़े गए। बहुत सी बातें यहाँ पर, एक तो वुजू के हवाले से और हज और नमाज के हवाले से एक ही हदीस बहुत सी चीज़ों और चैप्टर्स को कवर करती है। अब यहाँ पर हजरत उसामा बिन जैद फरमाते हैं कि आप जब सफर के दौरान रफाए हाजत की तो आपने वुजू किया, तो हल्का वुजू किया। हल्के वुजू से मुराद क्या है? मुहद्दिसीन की वजाहत यह है कि हल्के वुजू का मतलब यह है कि वुजू के आज़ा को एक दफा धोया जाए, वुजू के आज़ा को एक दफा धोया जाए। ये नहीं है कि एक दफा धोने में कुछ उसका हिस्सा छोड़ दिया जाएगा, मतलब धोए सारे ही आज़ाए वुजू जाएंगे और उनमें कोई बाल बराबर इलाका खुश्क नहीं रहने दिया जाएगा, लेकिन तीन दफा के बजाय एक दफा वुजू के आज़ा को धोना ये हल्का वुजू है। आपने ये हल्का वुजू कब किया? जब आप सफर में हैं, आपने रफाए हाजत की और अभी आपने नमाज अदा नहीं करनी थी। फिर जब आपने मगरिब और इशा की नमाज अदा करनी थी तो रावी फरमाते हैं आपने पूरा वुजू किया। असूल क्या समझ में आ रहा है कि सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सफर में जब आपने नमाज अदा नहीं करनी थी तो बावजू रहने के लिए हल्का वुजू करते हुए नजर आ रहे हैं। गोया हर वक्त बावजू रहना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नजर आ रही है। और दूसरी बात ये पता चल रही है कि हर वक्त बावजू रहने के लिए हल्का वुजू किया जा सकता है, यानी अभी हमने नमाज अदा नहीं करनी लेकिन वुजू टूट गया और हम बावुजू रहना चाहते हैं, तो हल्का वुजू करके अपने वुजू को फिर से दोहरा के हल्का वुजू किया जा सकता है। मैं फिर दोहरा रही हूँ, एक सुनत ये पता चल रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में भी बावुजू रहते हैं। आप हर वक्त बावुजू रहने के अहतमाम और कोशिश करते हैं। हर वक्त बावुजू रहना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। क्यों? क्योंकि अल्लाह पाक साफ बंदों से मोहब्बत रखता है, आप अल्लाह की मोहब्बत के हकदार होना चाहते हैं। फिर हर वक्त बावुजू रहने के लिए हल्का वुजू किया जा सकता है। और हल्का वुजू क्या है? वुजू के आज़ा को एक दफ़ा धोना। और फिर जब आपने आगे मुजदलफा पहुंच गए तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां जाके पूरा वुजू किया और आपने मगरिब और इशा की नमाज अदा की। यहां से
नमाज एक कसर, सफर में नमाज का एक और तसव्वुर समझ में आ रहा है, और फिर मजदलफा में भी हज के मनासिक में इशा और मगरिब की नमाज का अंदाज समझ आ रहा है। जमा बैनुस सलातैन, दो नमाजों को जमा करना, उधर मैदान अराफात में वकूफ अराफात से पहले जुहर और असर की नमाज को जमा किया गया, और इधर वकूफ अराफात के बाद मगरिब की नमाज को अराफात के मैदान में वक्त हो जाने, अजान सुनने के बावजूद उसको मुअख्खर करके मुज़दलिफा में जाकर नमाज अदा की गई। क्यों? क्योंकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। नमाज का वक्त हो गया लेकिन फिर भी क्यों छोड़ देते हैं? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है यही सुन्नत का तरीका अपनाया था। यह है इत्तिबाए सुन्नत का अंदाज जो हमारी हज की तरबियत। आपने जब जमा बैनुस सलातैन मगरिब और इशा को जमा किया तो आपने तरतीब को कायम रखा, अव्वल नमाज को पहले अदा किया फिर आपने दूसरी नमाज को अदा किया। तो जमा बैनुस सलातैन में हत्तुल इम्कान कोशिश ये की जाएगी कि नमाजों की तरतीब को कायम रखा जाए। फिर जमा बैनुस सलातैन में दोनों के लिए अलग अलग तकबीर पुकारी गई, फिर जमा बैनुस सलातैन के लिए अजान पुकारी जाएगी, फिर उसको बाजमात पढ़ा जा सकता है बल्कि पढ़ी जाएगी। और फिर जमा बैनुस सलातैन में क्या है कि दोनों नमाजों के दरमियान आपने वजू नहीं दोहराया और दोनों नमाजों के दरमियान सुन्नत और नवाफिल अदा नहीं किया गया। जमा बैनुस सलातैन के बारे में यहां तक तसव्वुर समझ लीजिए। इंशाल्लाह अबवाब तकसीरुस सलात कसर नमाज का बाब अबवाब जब हम पढ़ेंगे तो वजाहत से वहां बात हो जाएगी। बाब नंबर 6, चुल्लू भर के दोनों हाथों से मुंह धोना। अब यहां से हमें वुजू का सही तरीका पता चलेगा। पहले हमने अहादीस में वुजू की फजीलत देख ली, फिर हमने नवाकिसुल वुजू कैसे होते हैं वो देख लिया, और फिर आप सफर में कैसे वुजू करते थे, और अब वुजू का एक्चुअल तरीका। हदीस नंबर 115, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने वुजू किया और अपना मुंह धोया। पहले पढ़ लीजिए फिर हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। उन्होंने वुजू किया, अपना मुंह धोया, इस तरह के पानी का एक चुल्लू लेकर उन्होंने कुली की और नाक में पानी डाला, फिर एक और चुल्लू लिया, हाथ मल के उससे मुंह धोया, फिर एक चुल्लू लेकर अपना दायां हाथ धोया, फिर एक और चुल्लू लिया और उसे बायां हाथ धोया, फिर अपने सर का मसा किया, बाद अजा एक चुल्लू पानी अपने दाएं पांव पर डाला और उसको धो लिया, फिर दूसरा चुल्लू पानी का लेकर बायां पांव धोया। इसके बाद कहने लगे, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह वुजू करते हुए देखा था। गोया हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला वुजू करके दिखाते हुए नजर आते हैं। प्रैक्टिकल डेमोंस्ट्रेशन जो है वो टीचिंग और एजुकेशन का एक बहुत अच्छा आला है। जबानी बताने की बजाय अगर प्रैक्टिकली खास तौर पे ये अमल, नमाज का तरीका, वुजू का तरीका, ये सारे तरीके अगर एक्चुअली डेमोंस्ट्रेट कर दिए जाए, यहां तक कि मैयत के गुसल का तरीका भी, हम तो कई दफा बाकायदा ऐसे प्रोग्राम्स इसीलिए अरेंज करते हैं कि उससे एक्चुअली जब डेमोंस्ट्रेट कर दिया जाता है तो वो बात ज्यादा जहन नशीन भी होती है और ज्यादा क्लैरिटी भी मिल जाती है और समझ भी ज्यादा आ जाती है। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने एक्चुअली डेमोंस्ट्रेट किया, और डेमोंस्ट्रेट कैसे किया, जैसे उनका तरीका नहीं था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक पूरा वुजू का तरीका करके दिखाया। वुजू के हवाले से ये याद रखिएगा कि अल्लाह ने वुजू का हुक्म भी दिया है और वुजू का तरीका, यानी कुछ फराइज़े वुजू अल्लाह ने कुरान में वाज़े तौर पर नाम लेकर वज़ा भी किए। सूरह माईदा की आयत नंबर 6 में अल्लाह सुभाना ताला ने फरमाया है, इज़ा कुम तुम इला सलाती, कि जब तुम नमाज पढ़ने के लिए उठो तो क्या करो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, कि तुम अपने चेहरों को गसला क्या किया करो, धो लिया करो, वा अईदियकुम इलल मराफिक, और अपने दोनों हाथों को अपनी मिराफिक अपनी कोनियों तक धो लिया करो, वमसहू बिरऊसकुम, और अपने सिरों को, वमसहू बिरऊसिकुम अपने सिरों, रास कहते हैं सिरों को, बिरऊसिकुम अपने सरों को मसा कर लिया करो, और क्या किया करो, वह अर्जुलकुम इलल काबैन, और अपने दोनों पांव टखनों अपने दोनों पांव को, काबैन काब कहते हैं उभार को, पिंडली के एंड के ऊपर जो उभार है तुम्हारे टखने का, दोनों पांवों को टखनों तक धो लिया करो। तो लिहाजा ये जो चार आजा, चेहरा, सर का मसा, हाथ,
बाजुओं को कोनी तक और पाओं को टखनों तक, ये चार जो हैं वो फराइज़े वुजू हैं जो अल्लाह सुभाना ताला ने पाकी और तहारत के लिए वुजू के हवाले से अल्लाह ने नाम लेकर बताए हैं। गोया सबसे पहली बात तो ये वाज़ह तौर पर समझ आ रही है कि वुजू हुक्म खुदाबंदी और फरीज़ा दीन है, और ये चार जो हैं ये फराइज़े वुजू हैं, इसमें कोई शक नहीं। इन चार आज़ाए वुजू के अगर कोई बाल बराबर इलाका भी खुश्क रह गया तो क्या होगा, वुजू मुकम्मल नहीं होगा। वुजू नमाज की कुंजी है, ना वुजू मुकम्मल हुआ तो ना नमाज पूरी होगी और ना फिर जन्नत का हसूल यकीनी और मुमकिन होगा। अब अगर मैं आपको वुजू का मुकम्मल तरीका डिटेल में बता दूं, उसमें जहां जहां सुन्नतें हैं मैं वो हाईलाइट करती जाऊंगी और जहां जहां फराइज हैं वो भी हम साथ साथ डिस्कस करते जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो हमें वुजू का तरीका मिलता है उसमें सबसे पहले ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते थे, और आपने फरमाया कि जिस वुजू से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती वो वुजू नहीं होता। आप तो हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते थे, और इसमें भी आपने फरमाया कि जब किसी काम से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती तो उसे बरकत उठ जाती है, तो लिहाजा वुजू से पहले बिस्मिल्लाह का पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कदा है। ये अगर हम वॉशरूम में वुजू कर रहे हैं तो बेहतर है कि दाखिल होने से पहले पढ़ लें, और अगर अंदर पढ़ना है तो फिर से दिल में पढ़ी जाएगी ऊंची आवाज से बिस्मिल्लाह। वॉशरूम के अंदर जिक्र इलाही नहीं होगा, अंदर उसको दिल में पढ़ा जाएगा। बिस्मिल्लाह का पढ़ना सुन्नत है, यह फर्ज नहीं है और सुन्नत मौकदा है। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों हाथ घुट तक यानी रिस्ट से थोड़ा सा ऊपर तक धो लेते थे, गोया ये भी क्या है, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मौकदा है। हाथ धोने के बाद कुली मुंह का धोना, ये मुंह का धोना मुख्तलिफ तरीकों में है, या तो सिर्फ मुंह में पानी डालना उसको निगल लेना या उसको बाहर फेंक देना, और या फिर ये कि मुंह में स्विश यानी कुली वगैरह करना, या उससे ज्यादा एहतमाम है कि उसको अच्छी तरह हलक में ले जाना, उससे ज्यादा एहतमाम के कुली के दौरान अच्छी तरह से उंगली के साथ दांतों वगैरह को मल लेना। जितना एफर्ट और जितना काम ज्यादा होता जाएगा उतना वुजू का दर्जा बढ़ता जाएगा, उतना वुजू ज्यादा मुस्तहब और अफसल होता जाएगा, और उतने ही नमाज के दर्जे बढ़ते चले जाएंगे। मिसवाक का करना वुजू के दर्जात बढ़ाता है और नमाज का अजर 70 गुना कर देता है, लेकिन मिसवाक वुजू के दौरान नहीं की जाती, या वो वुजू से पहले की जाती है या वो वुजू के इख्तिताम पर की जाती है। कुली में ये सारे तरीकों में से कोई एक अमल अपनाया जा सकता है। कुछ के नजदीक मुंह माउथ जो है, और ये कुली जो है मुंह को चेहरे का हिस्सा बनाकर कुछ आयमा के नजदीक ये कुली करना फर्ज है, लेकिन कुछ कुली को सिर्फ फर्ज नहीं सुन्नत मुअक्कदा करार देते हैं और उसको मुंह से अलग हिस्सा करार देने की बुनियाद पर। फिर उसके बाद अगला अमल नाक में पानी डालना, ये भी मुख्तलिफ दर्जों में है, या तो हल्का सा नाक में पानी लब के साथ चढ़ाया जाएगा और नॉस्टल्स तक थोड़ा सा होगा, दूसरा इससे ज्यादा है तमाम ये कि अच्छी तरह हवा अंदर खींच के नाक की जड़ तक, और ये वो जड़ का तब पता चलता है कि एक शार्प सी स्टैबिंग सी पेन होती है खासतौर पर इनिशियली उन लोगों को जो आदि नहीं होते। और फिर इससे तीसरा अमल ज्यादा है तमाम वाला ये कि अपने बाएं हाथ की जो स्मॉल फिंगर है लिटिल फिंगर है उसके साथ दोनों नॉस्टल्स को अच्छी तरह से साफ कर लेना, और फिर बाएं हाथ के साथ ही इससे ज्यादा एहतमाम है कि बाएं हाथ ही के साथ दोनों नॉस्टल्स को अच्छी तरह ब्लो आउट करके झाड़ लेना। तो ये चार दर्जे हैं, जितना ज्यादा एफर्ट होता जाएगा उतना ज्यादा वुजू का दर्जा और नमाज का दर्जा बढ़ता जाएगा और उतना वुजू में ज्यादा अजर और इस्तेहबाब का मामला होता जाएगा। आगे जाकर हम हदीस पढ़ेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ताकीद जरूर फरमाई कि जब तुम में से कोई सो कर उठे तो अपने नाक को वुजू के दौरान अपने नाक को धोते हुए कम से कम 3 दफा झाड़ ले, क्योंकि शैतान नाक की जड़ में रहता है। तो सुबह फजर के वुजू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा नाक को झाड़ने की स्पेसिफिकली ताकीद बताई, गोया ये सुन्नत मुअक्कदा है। नाक भी कुछ आयमा के नजदीक चेहरे ही में शामिल है, तो उस हवाले से उसको वो फर्ज वुजू के फराइज में शामिल करते हैं, लेकिन कुछ लोग इसको सुन्नत मुअक्कदा तसव्वुर करते हैं। उसके बाद चेहरे का धोना, ये तो फक्सलू वजूहकुम ये क्या है, ये तुम अपने चेहरों को धो लिया करो, ये फर्ज है और ये
हुक्म खुदाबंदी है, चेहरे कहाँ से धोए जाएंगे, पेशानी पर जहाँ बालों की जड़ है, यहाँ से लेकर थोड़ी जहाँ नीचे गर्दन से मिलती है, चिन की टिप तक नहीं, थोड़ी जहाँ गर्दन पर मिलती है वहाँ तक, और फिर एक कान के लौ से लेकर दूसरे कान की लौ तक ये सारा चेहरे का इलाका जो है, इसमें से वुजू के दौरान जब उसको धोना है, फ़ख़्सलू का हुक्म है, तो कोई बाल बराबर इलाका खुश नहीं रहेगा। अगर नोज पिन वगैरह पहनी है तो उसको अच्छी तरह से हिला लेना है। उसके बाद दोनों हाथों को कोनियों तक, ये भी फ़राइज़े वुजू में से है और इसमें भी कोई बाल बराबर इलाका खुश्क नहीं रह जाएगा। अगर रिंग्स वगैरह पहनी है तो उसको हिला लेना है। नेल पॉलिश का तसव्वुर इंशाल्लाह आगे जाकर इस पर वजाहत से बात होगी। और कोनियों तक धोना है, दिट मीन्स क्या कि कोनियाँ भी इंक्लूडेड है। बाजू का कुर्ता, कुर्ते का बाजू तंग है तो क्या है, उस पर मसा नहीं किया जाएगा। हदीस के अल्फाज वाज़ेह तौर पर मौजूद हैं कि रावी फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर शामी जुब्बा पहन रखा था, एक गाउन, एक रोब सा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वुजू करने लगे, आपने कुर्ते की बाजू ऊपर करने की, जुब्बे की बाजू ऊपर करने की कोशिश की और वो नहीं हुई, तो आपने उसके नीचे से बाजू निकाली और उसको धो लिया। गोया कुर्ते के बाजू पर मसा नहीं होगा। अव्वल तो एहतमाम करें कि अपनी स्लीव्स वगैरह ऐसी रखें कि वो इतनी ऊपर हो सके कि हम वुजू आसानी और सहूलत से करें, और अगर नहीं कर सकते तो बस फिर उसको उतारना होगा। और बहरहाल ये फ़राइज़े वुजू में से, इसको धोने का तसव्वुर है, इस पर मसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अल्लाह ने एक तो वाज़ह तौर पर हुक्म दिया और दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी धोया ही और धोके ही दिखाया, आपने इस पर मसा नहीं फरमाया। उसके बाद सर का मसा आगे बालों की जड़ से लेके पीछे बालों पर सर की गुद्दी तक सर का मसा है और इसको एक ही दफ़ा किया जाता है। उसके बाद दोनों पाँव को, पहले दायां पाँव जो है वो टखनों तक अच्छी तरह मल के धो लिया जाएगा और फिर बायां पाँव टखने तक अच्छी तरह मल के धो लिया जाएगा। हाथों की उंगलियों का खलाल जो यूं और यूं किया जाता है, और पाँव की उंगलियों का खलाल जो लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली के साथ सारी पाँव की उंगलियों के दरमियान किया जाता है, ये सब सुन्नत से साबित हैं, ये फ़राइज़े वुजू में शामिल नहीं है। वुजू एक ऑर्डर और एक कॉन्टीन्यूस स्टेप्स की शक्ल में होगा, इसके दरमियान कोई इंटरप्शन नहीं होगी, यहाँ तक कि मिसवाक जितना अफजल अमल भी या वुजू से होगा या वुजू के बाद होगा। हाथ धोने के दौरान, चेहरा धोने के दौरान साबुन या कोई फेस वॉश वगैरह यूज नहीं होगा, क्योंकि वुजू के सारे स्टेप्स वन आफ्टर द अदर कॉन्टीन्यूसली कंजेगेटिवली होने हैं, बीच में कोई इंटरप्शन नहीं होगी। हम ये भी नहीं कर सकते कि वुजू करते हुए ये कह दें कि हम बाजू धो लिए तो उनको खुश कर लें और फिर हट के कहीं और, बीच में और कोई और काम नहीं होगा। ये सारे एफर्ट्स काम जो है वो तरतीब में होते रहेंगे। और फिर उसके बाद दो सुन्नतें जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो अभी आपने पढ़ी के बना सवार के सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह जो वुजू करता है और फिर उसके बाद दूसरा कलमा और अल्लाहुम्मा जालनी मिन अत्तवाबीन व जालनी मिन अल्मुतत्ताहिरीन की दुआ पढ़ता है तो उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खुल जाते हैं, ये भी सुन्नत है। और फिर तहय्यतुल वुजू, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सहाबा इकराम का तरीका है, और इसमें बहुत ज़्यादा बड़ी खुशखबरी और उसकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा और हदीस का मौका मौजूद है। तो ये वो वुजू का मसनून तरीका है, आपने फ़राइज़े वुजू और सुन्नत मौकदा वुजू के अंदर अलग अलग से पहचान ली। और वैसे असल बात यह कि जब वुजू करने के लिए खड़े हो ही गए हैं तो सिर्फ फ़राइज़े वुजू क्यों करने हैं, क्या करें, सुन्नतें भी अपना लीजिए ताकि इन तमाम हदीस की खुशखबरियों के पैमाने पर भी पूरे उतरें और गुनाह भी अच्छी तरह से झाड़ने में कामयाब हो जाएं। बाब नंबर 7, बैतुल खला जाने की दुआ। हदीस नंबर, बैतुल खला जो है वो वॉशरूम्स को कहते हैं, और अगर ये कंस्ट्रक्टेड वॉशरूम्स में जाने का अदब और सलीका बताया जा रहा है, और अगर ओपन एरियाज में भी जाते हैं तब भी यही दुआ जो है उसको कायम रखा जाएगा। हदीस नंबर 116, हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला जाते तो क्या फरमाते, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस, कि अल्लाह तू क्या कर, मैं नापाक मुज़क्कर और मुअन्नस, है ना, मैं नापाक चीज़ों और नापाकियों से तेरी पनाह मांगता हूँ। ये जिन्नात, शयातीन, ये जो सारे फितना फसाद वसवसे करने वाले, दिल के ऊपर हमले करने वाले, नापाकी और नजासत के वसवसों और उनकी तरफ माइल करने वाले, उन खुब्स और खबाइस से पनाह मांगी जा रही है। एक तो ये पता चले कि शैतान और शैतान के चेले और जिन और जिन्नात जो हैं वो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों हैं,
और फिर दूसरी बात ये पता चल रही है कि उनसे पनाह मांगनी ज़रूरी है, हर खुबस और खबाइस से पनाह मांगनी ज़रूरी है। और पनाह किसकी मांगनी है? हमेशा हर फितने से, हर शर से, अल्लाह की हर मखलूक के शर से। किसकी? कुल आऊज़ु बिरब्बिन्नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, अल्लाह के खालिक मालिक राज़िक रब और मखलूक के असल मालिक से पनाह मांगनी ज़रूरी है। और फिर यहाँ पर वॉशरूम में दाखिल होने की दुआ सिखाई जा रही है। वो गंदगी की जगह है वहाँ पे इनके शर और इनके फितने और वसवसों का इम्कान है, इसलिए दाखिल होने से पहले ये दुआ सिखाई जा रही है। वॉशरूम के अगर थोड़े से मसनूना आदाब देख लीजिए तो दाखिल होने से पहले ये दुआ पढ़ी जाएगी। अव्वल तो मैंने जैसे आपको पहले बताया कि वॉशरूम के अंदर जिक्र इलाही करना का तसव्वुर नहीं है। अगर किसी ने दुआ वुजू से पहले या गुसल से पहले भी बिस्मिल्लाह पढ़नी है तो वो फिर दिल में पढ़ा जाएगा। तो गोया ये दुआ भी वॉशरूम में दाखिल होने से पहले अदा करनी है। और दूसरी बात यह कि कई दफ़ा याद दहानी के लिए अगर हम अपने दरवाज़ों वगैरह के ऊपर ये दुआएं उनको लगा लेते हैं स्टिकर्स की शक्ल में, तो फिर बहुत ध्यान किया करें कि दरवाजे के ऊपर अगर लगाएंगे और दरवाज़ा खुल के वॉशरूम के अंदर जाएगा तो वो दुरुस्त नहीं है। ऐसी दुआएँ अगर लगानी है तो फिर उनको दरवाजे की दहलीज के ऊपर लगा दीजिए, ताकि क्या है वो वॉशरूम के अंदर वो कलमात और अल्फाज लिखे हुए मौजूद ना हो। दरवाजे में दाखिल होने से पहले पढ़नी है। और फिर हमें पता चलता है कि वॉशरूम में दाखिल होने के लिए पहला बायां पांव अंदर रखा जाता है। वॉशरूम के आदाब में से ये है कि बहुत जितना ज़रूरी वक्त है उतना ही रहा जाएगा, गैर ज़रूरी वक्त नहीं लगाना, कोई बात नहीं करनी, कोई और काम नहीं करना। जैसे बहुत से लोग जो हैं वो अपनी अखबारें अपने मोबाइल्स ले जाते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहता है, ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है पसंदीदा। और फिर ये कि अपने पर्दे का एहतमाम करना, आजकल तो पर्दे के एहतमाम के लिए दरवाजे भी हैं और लैचेस और डोर लॉक्स वगैरह सब कुछ है, लेकिन अगर कोई घर का ऐसा बंदोबस्त है कि वो चीजें मुयस्सर नहीं है तो फिर घर के बच्चों और सबको ये आदाब और सलीके सिखाए जाएंगे कि घर दरवाजे पर दस्तक देने का सलीका सिखाया जाएगा। और बहरहाल इंशाल्लाह आगे भी बैतुल खला के आदाब पर और गुस्ल के आदाब पर बात होगी। तो और निकलने के लिए सबसे पहले दायां पांव बाहर रखा जाता है और फिर दुआ गुफराना का, कि अगर कोई कमी, कोई नाफरमानी का काम हुआ है या कोई हया की कमी का मामला हुआ है, कोई नापाकी या नजासत का मामला हुआ है, तो अल्लाह हमें बख्श देना। दाखिल होते अल्लाह की पनाह और अल्लाह के जिक्र, ये मसनून आदाब वो हैं जब हम अपनी जबानों पर राइज कर लेते हैं तो सारी जिंदगी और सारा सुबह से शाम हमारी जबानें जाकिर जबानें बन जाती हैं। अल्लाह हमें जाकिर जबान, शाकिर दिल और साबिर जिस्म अता फरमा दे। रब्बी आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्ने इबादतिक। बाब नंबर 7, बैतुल खला के पास पानी रखना। हदीस नंबर 117, हज़रत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खला गए तो मैं आपके लिए वुजू का पानी मैंने आपके लिए रख दिया। आपने बाहर निकलकर पूछा ये पानी किसने रखा था? आपको बता दिया गया तो आपने क्या दुआ फरमाई? अल्लाहुम्मा फक्किहू फिद्दीन। गोया अगर हम देखें तो हज़रत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला का अगर मैं तारुफ करवाऊँ तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद हैं। और ये वो हैं जिनको इनकी वलादत पर इनकी वालिदा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में इनको रखा और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको तहनीक, जिसे हम घुट्टी कहते हैं, वो खजूर चबा के इनके तालू पर लगाई और इनकी तहनीक का मामला करते वक्त आपने दुआ फरमाई थी, अल्लाहुम्मा फक्किहू फिद्दीन, अल्लाह इनको दीन का इल्म दे। गोया किसी नेकोकार से, किसी सवाले से, किसी बुज़ुर्ग से, किसी आलिम दीन से, किसी साहिब कुरान से तहनीक करवाना ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। और तहनीक कोई मीठी चीज़ या खजूर वगैरह जो है वो बच्चे के तालू पे लगाना। इंशाल्लाह आगे इन पर वजाहत से बात होती रहेगी। और फिर ये कि उस मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और दुआ क्या थी? अल्लाहुम्मा फक्किहू फिद्दीन। ये दुआ में से बेहतरीन, दीन के इल्म और फहम की दुआ किसी को देना बेहतरीन। और वैसे भी मोमिन के लिए जो बेहतरीन तोहफा वो दूसरे मोमिन को देता है वो क्या है? वो बेहतरीन तोहफा दुआ का तोहफा है। और दुआओं में से बेहतरीन दुआ वो जो हम अपने लिए भी करते हैं, अल्लाहुम्मा फक्किहना फिद्दीन। तो यही दुआ आपने दी। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला के लिए एक दफ़ा ये दुआ आपने तहनीक के मौके पर की,
एक और मौके पर पता चलता है कि जब हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला आपकी हिजरत के बाद गजवाए बदर के बाद आपके एहसान से मुतासिर होकर जब मुसलमान हो गए थे, तो उसके बाद जब वो हिजरत करके मक्का से मदीना तशरीफ लाए थे तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला उनके साथ थे और आप अपने चचा और उनके बेटे को देखकर इतने खुश हुए थे कि आपने सीने से लगा लिया था अपने चचाजाद को और उस वक्त भी दुआ की थी अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन। और फिर ये एक और मौका कि जब पता चला कि ये मेरी पाकी और तहारत और मेरे इस्तिंजा के पानी की मुआवनत कर रहे हैं और मेरी खिदमत कर रहे हैं, तो उस वक्त भी आपने खुश होकर ये दुआ की। तो कसरत से अपनों को, रिश्तेदारों को, रहम के रिश्तों को, वो जो अल्लाह कुरान में कहता ना इताई दल कुर्बा, जो तीन अल्लाह के दो हुक्म हैं और अल्लाह के जो तीन डूज हैं, इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान व इताए ज़िल क़ुरबा, तो जहां रिश्तेदारों को उस दिन हमने देखा था कि सदका खैरात ज़कात तोहफे तहाइफ वक्त तवज्जो देनी है, रिश्तेदारों को क्या देने की सुन्नत पता चल रही है, उनको दुआएं दें, उनको दुआएं दें मोहब्बत से, खैरखाही से, खलूस से, दिल की गहराई से उनको दुआएं दें। आज दुआएं भी नहीं देते रिश्तेदारों को, आज तो हम सिर्फ अपने लिए दुआएं करके उठ जाते हैं। हदीस क्या बताती है? हदीस बताती है कि जब एक मोमिन किसी दूसरे मोमिन के लिए दुआ करता है तो जितनी देर वो दुआ कर रहा होता है उतनी देर अल्लाह के हुक्म से एक फरिश्ता उसके पीछे खड़ा उसके लिए दुआ कर रहा होता है, और जब वो दुआ करके दूसरे के लिए दुआ करके आमीन कहता है तो फरिश्ता कहता है ये सब तुम्हारे लिए भी, और फरिश्ता आमीन कह देता है। हम तो दूसरों के लिए इसलिए दुआ नहीं करते, हमारे पास अपने ही लिए करने के लिए वक्त नहीं, हम अपने लिए करें, अपने मियाँ के लिए करें, अपने बच्चों के लिए करें, उनके कारोबारों और उनकी तालीमों के लिए करें, हमें कहाँ पड़ी हम परायों के लिए करते फिरें। अरे परायों के लिए करेंगे तो फरिश्ता हमारे हक में करके वो सारी दुआओं पे आमीन कह देगा और वो सब हमारे हक में भी इंशाल्लाह कबूल हो जाएंगी। तो दूसरों को अपनी दुआओं में जरूर याद रखा करें, ये सेल्फिशनेस मत किया करें। और फिर बेहतरीन दुआ दीन का इल्म और फहम है, ये हमारी जिंदगी की अवलीन तरजीह भी बनानी है अपने औलाद के लिए भी और अपने लिए। तो ये हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने, जिनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मल्टीपल मौकों पर ये दुआ की थी, इनके लिए की गई हुई दुआ अल्लाह इनके हक में कबूल हुई थी और ये बहुत बड़े स्कॉलर हुए, बहुत बड़े आलिम दीन है। इनको हिब्रुल उम्मा, स्कॉलर ऑफ द उम्मा का लकब दिया गया हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास को। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास जो हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बैतुल खला में ये जो पानी रख रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप जब इस्तंजा करते थे बैतुल खला में भी या जहां पर भी आप इस्तंजा करते थे रफा हाजत के बाद, तो आप पानी से इस्तंजा फरमाते थे। और ये भी पता चल रहा है कि किसी अपने मातहत से, किसी अपने छोटे से, अपने शागिर्द से, अपने खादिम से इन इस्तंजा और पानी वगैरह के कामों में भी मदद ली जा सकती है। शागिर्द भी मदद कर सकता है, खादिम भी मदद कर सकता है, कोई छोटा किसी बड़े की भी कर सकता है। और जब कोई शागिर्द, कोई खादिम, कोई मदद करे तो उससे खुश भी होना है और उसको दुआ भी देनी है। हदीस नंबर 118 हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई कज़ाए हाजत के लिए जाए तो किबले की तरफ मुंह करे ना पुश्त करे, किबले की तरफ ना मुंह करे ना पुश्त करे, बल्कि मशरिक या मगरिब की तरफ मुंह किया करो। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी, इंशाल्लाह फिर इनका वाक्या किसी और मौके पर इनका तस्करा होगा, इनका लकब क्या है? मीज़बाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मैंने आपको तीन सहाबा का नाम और लकब बताया। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला ये कौन है? मीज़बाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, होस्ट ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वाक्या इंशाल्लाह किसी और मौके पर बयान करूंगी। और फिर हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? हज़रत उसामा बिन ज़ैद रजी अल्लाह तआला। हिब्रुल उम्मा, स्कॉलर ऑफ द उम्मा कौन है? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला। तो अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन बता रहे हैं कि आपने फरमाया कि रफ़ा हाजत या वॉइडिंग के वक्त किबले की तरफ मुंह भी ना करो और पुश्त भी ना करो। और एक और हदीस में आता है कि किबले या बैतुल मकदस की तरफ चेहरा या पुश्त ना करो। ये मदीना में इंस्ट्रक्शंस दी जा रही हैं और कहा जा रहा है कि इन दोनों की तरफ चेहरा या पुश्त करने की बजाय क्या किया करो? अदर अल्टरनेटिव है कि शुमाल या मशरिक या मगरिब की तरफ कर लिया करो। इस हदीस की डायरेक्शन को अगर आप समझें तो वो डायरेक्शन कुछ ऐसी होगी कि मदीना में हरम और किबला जनूब की तरफ था
और बैतुल मकदस शुमाल की तरफ था। तो गोया एक की तरफ चेहरा और एक की तरफ पुश्त, दोनों की तरफ चेहरा और पुश्त करने से मना किया गया। और इसकी हिकमत मुहद्दिसीन यूं ही बयान करते हैं कि जब अगर किबले की तरफ चेहरा करके रफ़ा हाजत करेंगे तो शर्मगाह उस चीज़ की तरफ, उसकी तरफ खुल जाएगी, उस सिम की तरफ, तो ये उसके अदब में कमी और एहतराम में कमी का मामला होगा। तो गोया आपने जब बैतुल मकदस और हरम की तरफ चेहरा या पुश्त करने का मतलब मना किया, तो फिर इट ऑटोमेटिकली मेंट व्हाट कि शुमाल और नॉर्थ और जनूब और साउथ की तरफ ना रुख करो, ना चेहरा करो, ना पुश्त करो। तो आपने ऑप्शन दे दी कि मशरिक या मगरिब की तरफ अपनी सिमत कर लिया करो। अब ये तो मामला मदीना की बस्ती के लिए था। अगर हम अपने लिए इस हदीस को देखें और इसकी एप्लीकेशन और डायरेक्शन देखें, तो हमारे पाकिस्तान में किबले की डायरेक्शन इज टुवर्ड्स द वेस्ट। तो यहां पर इस हदीस की रूह से बड़े सगीर के मुसलमान फिर मशरिक और मगरिब की तरफ रफाए हाजत में ना चेहरा करेंगे, ना पुश्त करेंगे, बल्कि अल्टरनेटिवली किधर कर लेंगे, हम नॉर्थ और साउथ की तरफ तो कर सकते हैं लेकिन ईस्ट और वेस्ट की तरफ करने से इस हदीस की रूह से मना किया जा रहा है। मैं बार बार बता रही हूं इस हदीस की रूह से, क्योंकि अगली हदीस समझाने के बाद मैं आपको ये सारा मसला ज्यादा डिटेल में बताऊंगी। यहां तक आपने समझ लिया कि इस हदीस की रूह से पाकिस्तान में वेस्ट और ईस्ट की तरफ मुंह या बैक करके रफाए हाजत करने से मना किया जा रहा है, और पाकिस्तान में ऑप्शन क्या है कि नॉर्थ और साउथ की तरफ चेहरा या पुश्त कर ली जाए। बाब नंबर 10, ईंटों पर बैठकर कजाए हाजत करना। हदीस नंबर 119, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला, ये हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के साहिबजादे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला के भाई हैं, और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत बयान कर रहे हैं। उन्होंने फरमाया कि कुछ लोग कहते हैं कि जब तुम कजाए हाजत के लिए बैठो तो ना किबले की तरफ मुंह करो और ना बैतुल मकदस की। यानी हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने ऊपर वाली हदीस का रेफरेंस दिया कि लोग हदीस मुझे वो सुनाते हैं कि ना किबले की तरफ मुंह करो, ना बैतुल मकदस की तरफ मुंह करो। हालांकि क्या मतलब, मैंने तो इससे कॉन्ट्रडिक्टरी एक अमल देखा। हालांकि मैंने एक दिन अपने घर की छत पर चढ़ा तो देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कजाए हाजत के लिए दो कच्ची ईंटों पर बैतुल मकदस की तरफ मुंह करके बैठे थे। कुछ रवायात में पता चलता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने अपने घर के छत से ये देखा, और अक्सर रवायात में मैंने ये देखा कि वो हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ लाए हुए थे और वो जब छत पर चढ़े तो उन्होंने ये कैफियत देखी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ऐसे एक बात समझ में आती है कि भाई बहन के घर जा सकता है, और भाई बहन के घर जाके उसके घर में घूम फिर छत पर ऊपर नीचे भी जा सकता है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना नहीं किया। और फिर ये भी बात समझ में आ सकती है कि छत के ऊपर बैतुल खला या रफाए हाजत का बंदोबस्त किया जा सकता है। अब हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत और कैफियत में देखा और आपका चेहरा मुबारक भी देखा, तो कुछ लोगों के जहनों में यह सवाल आता है कि हमें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अम्बिया अलैहिस्सलाम के हवाले से पता चलता है कि वो बड़े हया वाले और पर्दे का एहतमाम करने वाले थे, और रफाए हाजत में हमें पर्दे के एहतमाम की ताकीद है, तो फिर ये क्या है? हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने पाँव की कैफियत भी देख ली और चेहरे की सिमत भी देख ली, तो ये क्या है? असल बात यह है कि छत के ऊपर एक बैतुल खला तामीर था, और वो बैतुल खला की जो दीवार है वो छोटी थी, ज़रा पूरी ऊंची फुल हाइट 7-8 फुट तक दीवार नहीं थी, ज़रा छोटी सी दीवार थी। उस दीवार की ओट में जब कोई शख्स बैठता तो पर्दा और सतर तो खराब नहीं होता था, लेकिन धड़ का ऊपर वाला हिस्सा कुछ इस हद तक नजर आता था कि चेहरे की सिमत और डायरेक्शन का तायुर हो जाता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीवार की ओट में थे, पर्दे का एहतमाम था। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने उस पर्दे की दीवार के ऊपर से जो चेहरा मुबारक देखा तो उससे उनको डायरेक्शन का पता चला। उन पाओं का ईंटों पर होने का तसव्वुर इसलिए पता था कि उनको पहले से मालूम था कि ये बैतुल खला है और उसकी कैफियत क्या है, तो लिहाजा यहां पर कोई बेपर्दगी का मामला नहीं किया जा रहा। अब अगर आप देखें तो इस सुन्नत का अमल जो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमा रहे हैं, और ऊपर हदीस की ताकीद के अंदर एक कॉन्ट्रडिक्शन नजर आ रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल और फेल में तो तजाद का तसव्वुर नजर ही नहीं आता, तो फिर इन दोनों अहादीस में कॉन्ट्रडिक्शन को खत्म कैसे किया जाएगा? इसको हदीस में
तत्बीक कहते हैं, मुताबिकत, दोनों अहादीस में मुताबिकत पैदा करना और इनके अंदर हम आहंगी साबित करना, इसको तत्बीक कहते हैं उलूमुल हदीस में। इस हदीस की तत्बीक मैं अगर आपको समझाऊं, यानी कॉन्ट्रडिक्टरी कॉन्सेप्ट को हम कैसे निगेट करेंगे, जो ऊपर वाली हदीस है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुले मैदान में रफाए हाजत के आदाब बताए, जब खुले मैदानों में, खेतों वगैरह में, जब उस दौर में होता था या आज के दौर में सफर वगैरह या गांव वगैरह जहां ऐसे मामले आते हैं, तो वो जो ऊपर वाले आदाब हैं वो खुले मैदानों के लिए रफाए हाजत के लिए बताए गए हैं कि जब तुम किसी खुले मैदान के अंदर रफाए हाजत करो या ओपन एरिया में, नॉन कंस्ट्रक्टेड एरियाज के अंदर रफाए हाजत करो, तो किबले की तरफ सिमत या उसकी तरफ बैक मत करो। लेकिन ये जो नीचे वाला वाक्या और हदीस का अमल बताया जा रहा है, ये क्या है? ये कंस्ट्रक्टेड वॉशरूम्स। तो गोया खुले मैदानों में तो डायरेक्शन का एहतमाम मद्देनजर रखा जाएगा क्योंकि वहां तो शर्म का फिर उस डायरेक्शन में खुल रही होगी, लेकिन एक बाकायदा अगर कंस्ट्रक्टेड वॉशरूम होगा, एक कंस्ट्रक्टेड रेस्ट एरिया के अंदर कोई वॉइडिंग का अमल कर रहा है, तो उसमें अगर सिमत का तायुन ना भी रखा गया, उसमें अगर किबले की तरफ चेहरा या बैतुल मकदस की तरफ चेहरा या पुश्त हो गई, तो फिर कोई मुमानियत नहीं है। ये मैं इसलिए डिटेल में बता रही हूं कि बहुत दफा होता यह है कि जब हम अपने घर वगैरह तामीर कर चुके होते हैं और हम हदीस पढ़ने लगते हैं, तो लोग ऊपर वाली हदीस कोट कर देते हैं और नीचे वाली हदीस नहीं बताते। अब इससे हदीस पढ़ने वाले बहुत से तालिब इल्म फिर परेशानी का शिकार हो जाते हैं कि जी अब तो हमारे घर बन गए हैं, जब हमने घर बनाए थे तो हमें किसी ने बताया ही नहीं था, अब हम डायरेक्शन को कैसे चेंज करें। और बहुत दफा जब घर तामीर हो रहा होता है तो कुछ कंस्ट्रक्शन ऐसे होती है कि उस नक्शे में वो सेटिंग हो ही नहीं पा रही होती डायरेक्शन की बस औकात, तो फिर लोग उस हदीस को, सिर्फ उस हदीस को जानने वाले तरद्दुद और परेशानी का शिकार रहते कि अब हम क्या करें। तो देख लीजिए, जहां शरीयत के अंदर नरमियां हैं, लचक हैं, सहूलत हैं, और जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट्स ऑफ शरीयत हैं उनको जरूर बताना चाहिए, और जहालत और लाइल्मी और थोड़े इल्म से भी बचने की दुआ करनी चाहिए। गोया कंस्ट्रक्टेड वॉशरूम्स में डायरेक्शन की कोई कंस्ट्रेंट और लिमिटेशन नहीं है, सिर्फ ओपन एरियाज के लिए लिमिटेशन दी गई है। जहां पे लिमिटेशन है वो मैं वो बताऊंगी, और जहां पे आजादी, छूट और लचक है मैं वो भी बताऊंगी। अल्लाह हमें सही दीन बताने और वहां तक लोगों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए और बेजा तशद्दुद से भी बचाए। इसी हदीस से दूसरी बात जो बड़ी क्लियरली प्रूव हो रही है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफाए हाजत यानी वॉइडिंग के लिए पाओं के बल बैठते, यानी वॉइडिंग के लिए स्क्वाट करते हुए नजर आ रहे हैं। यह बात जहन नशीन कर लीजिए कि मजबूरी की हालत के लिए आपने कुछ नमूने वजा किए हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रफाए हाजत के लिए जो सुन्नत मौकदा का तरीका पता चलता है वो पाओं के बल बैठ कर वॉइडिंग करना। स्क्वाटिंग इज द मसनून पॉस्चर फॉर वॉइडिंग बाय द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज के हमारे जो मॉडर्न घरों के अंदर ये जो यूरोपियन कमोड्स हैं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के इत्तेबा के मुताबिक नहीं है। जो एशियन सिस्टम है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक है। बहुत से लोग उनकी हकीकत को नहीं समझते, मेरे पास बहुत सी वजाहतें करने का वक्त तो नहीं है। सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जो चीज़ कुरान और हदीस बताती है ना, उसमें कोई ना कोई खैर, कोई ना कोई हिकमत हमारे हर लिहाज से होती है, मेडिकली, साइंटिफिकली, सोशली, हर लिहाज से उसमें कोई ना कोई फ़ायदा है। आज हमें ये मालूम है कि स्क्वाट करना और पाओं के बल बैठना रफाए हाजत के लिए एक नेचुरल पोस्चर और पोजीशन है, ये फितरी पोजीशन और पोस्चर है। और दूसरी बात है, आजकल तो साइंस और मेडिसिन दोनों इस बात की कंफर्मेशन देती हैं कि स्क्वाट करना जो है वो कोलन के ऊपर और बड़ी आंत के ऊपर कुछ ऐसा प्रेशर है कि वो बहुत सी जो प्रॉब्लम्स और इश्यूज हैं वॉइडिंग की उनको सेटल करती है और वॉइडिंग को ज़्यादा आसान और सहल बना देती है। ये नेचुरल और फितरी पोस्चर जो है मेडिसिन और साइंस इसको तहकीक करके आज इसको पसंद करती हुई नजर आती है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि जी ये जो एशियन सिस्टम है इससे वो छींटे वगैरह उठते हैं, छींटे तो दोनों से ही उठने का इम्कान है, अगर ध्यान किया जाए तो फिर दोनों से ही बच जाएंगे। लेकिन असल बात है कि मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगी, ये जो हमारे यूरोपियन कमोड्स हैं इसके ऊपर चूंकि वाजे तौर पर उसकी सीट के ऊपर सिटिंग का पॉस्चर है तो जिस्म भी लगता है और कपड़े भी लगते हैं। ये वो तरीकाकार है जिसमें नाना
ना करते हुए बिकॉज ऑफ डायरेक्ट सिटिंग ऑन द सीट कॉन्टैक्ट की वजह से इन्फेक्शंस, बहुत सी इन्फेक्शस डिजीजेज स्किन की और जो शर्मगाह के इलाके की इन्फेक्शंस हैं उनके कॉन्टैक्ट करने और उस इन्फेक्शन को कैच करने का भी इम्कान है, और फिर लिबास को और जिस्म को लगी हुई गंदगी और निजासत के छू जाने का भी इम्कान है। इसके बरक्स अगर स्क्वाटिंग के पोस्चर में एशियन फ्लशेस को यूज़ किया जाता है तो पाँव के बल जूते वगैरह के साथ बैठेंगे, ना जिस्म को कोई इन्फेक्शन के ट्रांसमिट होने का कोई इतना खतरा अंदेशा है और ना ही कोई गंदगी और निजासत कपड़ों और जिस्म को लगने का अंदेशा है। ये कुछ छोटी छोटी हिकमतें हैं जो हमें अपने नाकस अकल से समझ आती है। असल बात यह है कि जो चीज़ हमें हदीस और कुरान बता देती है वो हिकमत और खैर से खाली नहीं होती। अल्लाह हमें हिकमतें समझने, और फिर वैसे भी मैं आपको बताऊं कि स्क्वाटिंग के पोस्चर में वॉइडिंग के बाद जो इस्तिंजा है और वॉशिंग ऑफ द प्राइवेट पार्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा आसान, सहल और कंप्लीशन और परफेक्शन के साथ हो जाता है। इस क्रिंच्ड अप पोस्चर में इस्तिंजा मुकम्मल करना मुमकिन नहीं होता। तो बहरहाल ये उस शख्स के लिए है जिसको कोई फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, कोई जोड़ों का घुटनों का मसला कि वो पाँव के बल नहीं बैठ सकते, वो तो एक शरई उज़र है। लेकिन हेल एंड हार्टी लोग जिनका कोई उज़र नहीं है उनके लिए सुन्नत मौकदा का यही तरीका मौजूद है। बाब नंबर 11, औरतों का कजाए हाजत के लिए बाहर निकलना। हदीस नंबर 120 हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुताहिरात रात को कजाए हाजत के लिए मनासे की तरफ जाती थी जो एक खुली जगह थी। अल्लाह ने कुरान में वैसे तो सूरह अज़ाब में फरमाया ना वकरन फी बुयूतिकुन्ना के घरों में टिक कर बैठी रहो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने औरतों को अपनी जायज जरूरतों या अपनी नेसेसिटीज ऑफ लाइफ के लिए भी बाहर निकलने से मना किया। ख़वातीन इस्लाम उम्महातुल मोमिनीन बिनातुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जायज जरूरतों के लिए, रफाए हाजत के लिए और भी जो उनके जरूरी काम थे अपने घरों से निकलती थी, लेकिन निकलती कैसे थी? अपने हया के दायरे के अंदर। यहां पर अंधेरे में निकल रही हैं तो अपनी हया, अपना पर्दा और वो सारी चीजों को कायम रख के निकलती थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया करते थे कि आप अपनी बीवियों को पर्दे का हुक्म दें, गोया किसी बड़े को, किसी बुजुर्ग को, किसी रहबर को, किसी लीडर को मशवरा अदब और सलीके से दिया जा सकता है। हज़रत उमर ने दिया भी, एक अच्छी और खैर और हिकमत की बात का मशवरा दिया भी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना भी। आपने मना नहीं किया कि मशवरा क्यों दिया। आप अपनी बीवियों को पर्दे का हुक्म दें क्योंकि अब तक क्या था, आयात हिजाब नाजिल नहीं हुई थी। वसलुहुन्ना मिन वराए हिजाब सूरा हुजरात में, सूरा अहज़ाब में, और युदनीना अलैहिन्ना मिन जिलाबी बिहिन, ये पर्दे के अहकामात अभी तक नाजिल नहीं हुए थे। और अज़वाजे मुताहिरात रात के अंधेरे में तो जाती थी, एक बिल्कुल गैर आबाद इलाके में तो जाती थी, लेकिन बहरहाल अभी चेहरों के ऊपर निकाब और पर्दे नहीं थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा हया वाले थे और उन्हें बड़ी गैरत आती थी, तो उन्होंने हिकमत के तहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दरख्वास्त की, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं करते थे। आपने ऐसा क्यों नहीं किया? हालांकि हया तो हर दीन का बुनियादी वस्फ होता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं लाती हया मगर खैर। इतना खैर का, इतना भलाई का मशवरा था और हया का मशवरा था, हज़रत उमर के उस मशवरे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों नहीं माना था? इसलिए नहीं माना था कि अभी तक पर्दे का हुक्म अल्लाह की वकी और आयात इलाही की शक्ल में नाजिल नहीं हुआ था, कुरान का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, अभी हुक्म खुदाबंदी नहीं आया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से पेशकदमी नहीं करते थे, चाहे वो हुक्म बेहतर था, उम्दा था, हया का हुक्म था, इससे खैर आनी थी, लेकिन अल्लाह के हुक्म से पेशकदमी ना करना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नजर आता है। सूरह हुजरात की पहली आयत में अल्लाह ने फरमाया ला तुकद्दिमु बैना यदी अल्लाह व रसूलहु, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात और तालीमात से आगे ना बढ़ो। तो चूंकि अल्लाह का हुक्म नहीं आया हुआ था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद से खुद हुक्म सादिर नहीं कर सकते थे। हमें भी क्या करना है, जो जितना जहां जब कुरान ने नेकी और गुनाह का तसव्वुर दे दिया, समझा दिया है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं, सूरह हशर की आयत नंबर 7 में खुज़ू मा आताकुमुर रसूलु, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं वो ले लो और जिससे वो रोकते हैं उससे रुक जा, बट नथिंग मोर देन दैट एंड नथिंग लेस देन दैट। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तसव्वुर और पैगाम याद रखिएगा, बिद्दतों से रुकने का यही जवाज़ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज नजर आ रहा है।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं करते थे। एक रात वो तो जब फिर हुक्म आया था तो फिर पर्दे के अहकाम राइज हुए थे। एक रात इशा के वक्त हज़रत सौदा बिन तज़ामा, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद जो ज़ौजा मोहतरमा जिनसे सबसे पहले फिर निकाह हुआ ज़ौजा अव्वल के बाद, ये हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी। हज़रत सौदा बिन तज़ामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ज़ाए हाजत के लिए बाहर निकली। वो कदावर खातून थी। उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उन्हें पुकारा, यानी ऊंची डील डोल की और बड़ी बावकार खातून थी, तो उनकी उठाने की वजह से उन्होंने पहचान लिया। अंधेरे में निकलती वैसे चेहरे से नहीं पहचानी जाती, लेकिन इतनी ऊंची लंबी थी कि देख के ही पता चल गया उनको। उन्हें पुकार कर कहा, आगा रहो सौदा, हमने तुम्हें पहचान लिया। मतलब ये कि हजरत उमर ने इसको नापसंद किया और इनडायरेक्टली बताने का तरीका इख्तियार किया। गोया यहां से ये बात पता चल रही है कि किसी नामहरम खातून के साथ हम कलाम हो सकते हैं, रास्ते पर भी किसी नामहरम खातून के साथ जरूरत के तहत बात कर सकते हैं अगर अदब और सलीके के मुताबिक बात की जाए, और किसी बड़ी खातून को हिकमत के साथ एक अच्छी बात की तरफ माइल कर सकते हैं। इससे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला की ख्वाहिश ये थी कि पर्दे का हुक्म उतरे। आखिरकार अल्लाह ताला ने पर्दे की आयात नाजिल कर दी। ये वो मौका है कि इस मौके और इसके अलावा कुछ और मौक़ों के लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तीन मौके कुरान में ऐसे हैं कि जब मेरी राय अल्लाह की राय के मुवाफिक हो गई। एक ये मौका कि उनकी ख्वाहिश थी कि पर्दे के आयात नाजिल हो जाएँ और हिजाब के अहकामात नाजिल हो जाएँ। फिर जब सूद शराब के इब्तदाई दो हुक्म नाजिल हुए थे और उसके बावजूद शराब पी पिलाई जाती थी, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने दुआएं फरमाया करते थे, इलाही शराब के लिए कोई शाफी हुक्म नाजिल फरमा कि सूरह बकरा और सूरह निसा के अहकामात के बावजूद तो अभी तक शराब जारी है। और फिर अल्लाह सुबहान ताला ने सूरह मायदा की आयत नंबर 90 में फजतनिबूहू का हुक्म नाजिल फरमाया। फिर जब वो बदर के बाद कैदियों का फैसला हुआ था तो उस वक्त भी अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला की राय को पसंद फरमाया था। और फिर जब हमने देखा कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दरख्वास्त किया करते थे कि क्या ही खूब हो कि अगर हम मकामे इब्राहिम पर हल्के फुल्के नफल पढ़ लिया करें, तो फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने वत्तखिज़ू मिन मकामे इब्राहिम मुसल्ला, किस नमाज मकामे इब्राहिम को नमाज की जगह बना लो। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया तीन मकामात ऐसे थे जहां मेरी राय अल्लाह की राय यानी कुरान के अहकामात के मुवाफिक हो गई, लेकिन वैसे अगर हम देखें तो तीन से ज्यादा मामला थे। मैंने आपको चार यहां पे बताए। बाब नंबर 12, पानी से इस्तंजा करना। हदीस नंबर 121, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कज़ाए हाजत के लिए निकलते थे तो मैं और एक दूसरा लड़का अपने साथ पानी का एक बर्तन ले जाते थे और आप इस्तंजा करते थे। गोया आप इस्तंजा पानी के साथ करने को पसंद फरमाते थे। और फिर ये भी याद रखिएगा कि आपने रफ़ाए हाजत के बाद सिर्फ पाक पानी को इस्तंजा के लिए काफ़ी इस्तेमाल में सिर्फ पाक पानी के साथ इस्तंजा किया। गोया पाक पानी नजासत और गंदगी को दूर करने के लिए काफ़ी है। पाक पानी इस्तंजा और इस्तंजा के बाद हाथ धोने के लिए काफ़ी है। मैं इसलिए बता रही हूँ कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि इस्तंजा के बाद साबुन से हाथ धोना ज़रूरी है। अगर आप मेडिकली चाहते हैं, साइंटिफिकली चाहते हैं, ज़्यादा हफ्ज़ान-ए-सेहत के असूलों के लिए चाहते हैं तो ओके, यू कैन गो अहेड, लेकिन इसको सुन्नत समझ के नहीं। सुन्नत में सिर्फ पाक पानी पाकी और तहारत को हासिल करने के लिए काफ़ी है। ये इसलिए रखा गया है कि हमारा दीन बहुत आसान है, सहल है और प्रैक्टिकल है। आप देखें कि कई दफ़ा एक शख्स सफ़र पर होगा और वहाँ पे उसको कोई हैंड वॉश, कोई बॉडी वॉश और सोप अवेलेबल ही नहीं होगा। खुले मैदान में पानी मुश्किल से मिल रहा है, अब साबुन नहीं है तो इसका मतलब ये कि पाकी और तहारत हासिल ही नहीं होगी। कोई गरीब आदमी, उसके पास साबुन उस वक्त है ही नहीं है, तो अब उसके पास अगर रफ़ा हाजत के बाद उसने पाक पानी से हाथ धो लिया तो इसका क्या मतलब है, उसकी गंदगी दूर ही नहीं हुई। दीन बहुत प्रैक्टिकल है और आसानी और सहूलत का दीन है, तो अगर सिर्फ पाक पानी के साथ धो लिया जाएगा तो पाकी और तहारत हासिल हो जाएगी। लेकिन अगर कोई ज्यादा सफाई हासिल करने के लिए या जर्म्स नाखूनों में फिक्र है कि वहां ना रह जाए, कोई ऐसी परेशानी है, तो साबुन को इस्तेमाल कर लेगा तो इसमें कोई गलत बात नहीं है, वो किया जा सकता है और जरूर कर लीजिए। लेकिन इसको ये समझना कि शरीयत में इसके बगैर जहां नरमी है वहां नरमी दें और जहां पाबंदी है उसको पाबंदी दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाक पानी, इस्तंजा के लिए पानी पसंद फरमाते थे और पाक पानी ही काफी है।
बाब नंबर 13 इस्तंजा के लिए पानी के साथ बर्छी लेकर जाना। हदीस नंबर 122 हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्ही से रवायत है कि पानी के बर्तन के साथ बर्छी भी होती थी और आप पानी से इस्तंजा फरमाते थे। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्ही की रुदात कहीं और इंशाल्लाह बताऊंगी। इनका लकब क्या है? खादिम रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। खुद साख्ता थे, ये गुलाम नहीं थे, खुद साख्ता अपने आप को इन्होंने और इनकी वालदा ने इनको पेश किया था। आप क्या लेकर जाते थे? एक तो पानी का बर्तन क्यों होता था? इसलिए लेके जाते थे पानी की छागल, मशकीज़ा वगैरह बर्तन रफाई हाजत के बाद इस्तंजा के लिए, ताकि पानी अवेलेबल हो। और ये बर्छी क्यों लेकर जाई जाती थी? बर्छी इज समथिंग लाइक अ स्पीयर। ये बर्छी ले जाने का मकसद एक तो ये होता था कि सफ़र पर इसको हिफाजत के लिए ले जाया जाता था। किसी मूजी जानवर, कोई सांप आ गया, कोई और मूजी जानवर आ गया, या किसी दुश्मन से हिफाजत के लिए, एक तो हिफाजत के लिए ले जाते थे। दूसरा, इसको सुतरा के तौर पर, अभी हमने हदीस पीछे पढ़ी है, जब आपने मुजदलफा में मगरिब और इशा को जमा किया था तो बर्छी आगे गाड़ दी गई थी, तो इमाम के आगे सुतरा के तौर पर गाड़ने के लिए इसको बर्छी को साथ ले जाया जाता था। और तीसरी वजह जो बताई जाती है वो ये कि आप इसको इसलिए लेके जाते थे कि अगर रफा हाजत खुले मैदान में किसी ऐसी जगह पर की जा रही है जहां पर जमीन बहुत सख्त है, तो सख्त जमीन पर जब रफाए हाजत होती है तो पेशाब के छींटे उठने का इम्कान होता है, तो बर्छी इसलिए साथ होती थी कि खोद कर जमीन को नरम कर लिया जाए। तो गोया आप पेशाब के छींटों से बचने और नापाकी और नजासत से बचने का इत्तमाम करते थे और पहले से प्लानिंग करते थे। बाब नंबर 14 दाएं हाथ से इस्तंजा करने की मुमानियत। हदीस नंबर 123 हजरत क़तादा रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई चीज को नोश करे तो बर्तन में सांस ना ले, जब बैतुल खला आए तो दाएं हाथ से अपनी शर्मगाह को ना छुए और ना ही इससे इस्तंजा करे। बहुत ही मेडिकल और साइंटिफिक बातें बताई जा रही हैं इसमें। हिफ्जान एहद के सेहत के असूल आज से 1400 साल पहले उम्मी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं। क्या पता चल रहा है? हदीस का जरिया क्या है? आपने कोई साइंस की किताब, आपने कोई मेडिसिन और तिब की किताब नहीं पढ़ी हुई थी, लेकिन इतने इंपॉर्टेंट प्रिवेंटिव मेडिसिन के असूल और इंफेक्शियस डिजीजेस के प्रिवेंशन के तरीके बताए जा रहे हैं और हाइजीन के कॉन्सेप्ट समझाए जा रहे हैं। हदीस और सुन्नत का जरिया वही इलाही है। हदीस और सुन्नत का जरिया वही इलाही है। बर्तन में आपने सांस लेने से मना किया इसलिए कि जब हम सांस लेते हैं तो सांस में जरासीम भी होते हैं, बैक्टीरिया भी होते हैं, पानी गंदा भी हो जाता है, कंटामिनेट हो जाता है, इन्फेक्ट हो जाता है। और दूसरी बात है, सांस में जो हम बाहर निकालते हैं, जो हम एक्सहेल करते हैं सांस, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ज़्यादा होती है और वो पानी में हल होती है और वो पानी को गंदा कर देती है। इसलिए पानी पीने के आदाब बाकायदा इंशाल्लाह किताबुल अशरबा हम पढ़ेंगे तो पानी पीने के आदाब आपने सिखाए हैं कि कैसे मशरूब पिया जाएगा। पहले बिस्मिल्लाह पढ़ा जाएगा, फिर दूध के पीने की दुआ सिखाई है, फिर कहा है कि बैठ कर खड़े होकर पीने से इतना ज्यादा मना किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी को पता चल जाए कि खड़े होकर पीना कितना नापसंदीदा है तो वो खड़े होकर पीने वाला पानी जो उसको वो उगल दे, इतना वो नुकसान दे। फिर आपने बैठकर जो पानी पीने का कहा उसको 3 सांस में पीने के लिए, 3 सांसों में एकदम से वो जो गट्टा गट करके चढ़ा जाते हैं वो सारे सिस्टम को नुकसान भी देते हैं और बहुत से उसके मेडिकल डिसएडवांटेजेस बताए गए हैं 3 सांसों में। और सांस का लेने हैं वो बर्तन में नहीं लेने, वो बाहर लेने। तो छोटी छोटी डिटेल्स और इंस्ट्रक्शन हदीस में मौजूद हैं। और फिर बैतुल खला में आपने दाएँ हाथ में इस्तंजा से मना किया। इस्तंजा एक तो पानी से किया जाएगा, साफ पानी से किया जाएगा, दैट इज गोइंग टू बी सफिशिएंट। और क्या है, दाएं हाथ से पानी डाला जाएगा और मला बाएं हाथ से जाएगा। शर्मगाह को आपने बाएं हाथ से छूने से मना किया। बाब नंबर 15 ढेलों से इस्तंजा करना। हदीस नंबर 124 हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कज़ाए हाजत के लिए बाहर गए तो मैं भी आपके साथ पीछे हो लिया। सहाबा किराम का अंदाज नजर आता है कि हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साये की तरह साथ। ये मोहब्बत है, अकीदत है, आपके कुर्ब की ख्वाहिश है। आपकी आदत मुबारक थी कि आप चलते वक्त दाएं बाएं नहीं देखते थे, चलने का तरीका और सलीका देखिए, इंशाल्लाह आदाब की किताब में बात होगी। जब मैं आपके करीब गया तो आपने फरमाया मुझे पत्थर तलाश कर दो, पानी नहीं है। तो फिर आपने पानी के बगैर इस्तंजा के लिए अल्टरनेटिवली पत्थर मांगे। गोया इन चीजों में किसी की मदद ली जा सकती है।
मैं इनसे इस्तंजा करूंगा या इसके अलावा कोई और लफ्ज़ फरमाएं, लेकिन हड्डी और गोबर ना लाना। चुनाचे मैं अपने कपड़े के किनारे में कई पत्थर ले आया। सहाबा इकराम को जो कहा जाता था ना, वो ज़रूरी इताअत करते थे और खिदमत करते थे, उनके पास रख दिया और खुद एक तरफ हट गया। ये पर्दे का इतमाम है। जब आप कज़ाए हाजत से फारिग हुए तो आपने पत्थरों से इस्तंजा किया। गोया जब पानी अवेलेबल हो, पाक पानी अवेलेबल हो, तो पानी से इस्तंजा तरजीहन किया जाएगा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कदा है। लेकिन अगर पानी मुयस्सर ना हो तो फिर कुछ ना कुछ ज़रूर किया जाएगा गंदगी और नजासत की रफाए हाजत को अपने जिस्म से दूर करने के लिए। पत्थरों को या ढेलों को इस्तेमाल किया जाएगा। और ढेले ताक यानी 3, 5 या 7 आगे पढ़ लीजिए, फिर हम वजाहत करते हैं। बाब नंबर 16, गोबर से इस्तंजा ना करना। यहाँ पे भी आपने फरमाया था ना कि हड्डी और गोबर ना लाना। हदीस नंबर 125 हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा कज़ाए हाजत के लिए तशरीफ ले गए और मुझे पत्थर 3 पत्थर लाने का हुक्म दिया। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि जब आप इस्तंजा करते थे पत्थरों के साथ तो आप ताक यानी ऑड नंबर्स में करते थे और मिनिमम 3 होता था, और अगर 3 से पाकी नहीं होती थी तो फिर 5, और 5 से नहीं तो फिर 7। मुझे 3 पत्थर लाने का हुक्म दिया। मुझे 2 पत्थर तो मिल गए, लेकिन तलाश के बावजूद तीसरा नहीं मिल सका। मैं गोबर का एक खुश टुकड़ा उठा लाया और आपके पास लाया। आपने पत्थर तो ले लिए, गोबर को फेंक दिया, फरमाया ये पलीत है। गोया गोबर और हड्डी से आपने मना किया। हड्डी से क्यों मना किया गया? और अहदीस में मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हड्डी जिन्नात की खुराक है, हड्डी जिन्नात की खुराक है और गोबर उनके जानवरों की खुराक है। बहुत सी बातें पता चल रही हैं। एक तो बात ये पता चल रही है कि जिन एक्चुअली एग्जिस्ट करते हैं। दूसरी बात ये पता चल रही है कि जिन ज़ीरो मखलूक है, वो खाते हैं पीते हैं, उनकी भी खुराक और ग़िज़ा है। तीसरी बात ये पता चल रही है कि इंसान अशरफुल मखलूकात हैं। जानवर के जिस्म के बेहतर हिस्सा गोश्त हम खाते हैं और हड्डियां वो खाते हैं। हमारे जानवरों के फजलात और गोबर वो खाते हैं। इंसान अशरफुल मखलूकात हैं। और फिर ये भी तरीका कार पता चल रहा है कि जो उनकी खुराक है और जो उनके जानवरों की खुराक है, उसको भी ज़ाया और ख़राब करने से बचने का तरीका कार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा रहे हैं। एक टोटली दूसरी मखलूक है, जो ना हमने कभी देखी, ना हमने उनको कभी सुना, ना हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक, ना हमें पता, ना हम जानते हैं, ना बूझते हैं, कोई मामला ही नहीं है उनके साथ इंटरेक्शन का। लेकिन उनकी भी खुराक, उनके खाने पीने को ख़राब करने से फिक्र और तरीका समझाया जा रहा है। दीन कितनी खैरखाही, अद्दीन व नसीहा, दीन खैरखाही का नाम है। कित हद तक सिर्फ अपनी नहीं, ये रहमतुल्लिलालमीन के पैगामात, ये उनकी तालीमात। सिर्फ इंसानों की फिक्र नहीं है, जानवरों की, हैवानों की, दूसरी मखलूक जिनों की और उनके जानवरों तक की फिक्र। ये खैरखाही है, ये खबरगिरी है, ये फिक्रमंदी है, ये दर्द दिल है और ये तकवा और खौफ खुदा है और ये गजा को ज़ाया करने से बचने का एहतमाम और तरीका है। आज तो अपनी खुराकों की फिक्र नहीं है, आज तो अपनी खुराकों की फिक्र नहीं है, अपने इर्द गिर्द दूसरे गरीबों मस्कीनों मोहताजों के खानों की फिक्र नहीं है, और यहां पे फिक्र का ये पैमाना बताया जा रहा है। और फिर ये कि आपने पत्थर के साथ इस्तंजा किया। बाब नंबर 17, वुजू में आजा को एक एक बार धोना। अब ये सारी हदीस पढ़ लें फिर इसको समाप्त करती हूँ। हदीस नंबर 126 हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला, क्या लकब है जनाब? हिब्रुल उम्मा, स्कॉलर ऑफ द उम्मा। रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू में अज़ा को एक एक बार धोया। पीछे भी अभी हमने देखा है कि आपने वुजू को, हज़रत उसामा बिन ज़ैद ने फरमाया था कि आपने हल्का वुजू किया, तो मैंने आपको बताया हल्का वुजू का मतलब क्या है। हल्का वुजू डजंट मीन कि हम उन वुजू के अज़ा में से कुछ खुश छोड़ दें, कभी कोनी छोड़ दें, कभी टखने छोड़ दें, ये हल्का वुजू नहीं है। धोने सारे पार्ट्स ऑफ द वुजू हैं, लेकिन एक दफ़ा धोएंगे तो ये हल्का है, यानी ज़्यादा एफर्ट नहीं हुई है। बाब नंबर 18, वुजू में अज़ा को दो बार धोना। हदीस नंबर 127 हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू के अज़ा को दो बार धोया। इसी तरह बाब 19, वुजू में अज़ा को 3 बार धोना। हदीस नंबर 128 हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने एक दफ़ा पानी का बर्तन मंगवाया, अपने हाथों पर 3 मरतबा पानी डालकर धोया, फिर दाएँ हाथ को बर्तन में पानी दिया, कुली की, नाक में पानी डाला, उसे साफ किया, फिर अपने मुंह और दोनों हाथों और कोनियों समेत 3 दफा धोया, बाद अज़ा सर का मसा किया। ये कितनी दफा किया? ये एक दफा किया।
फिर अपने पांव टखनों समेत तीन बार धोए, फिर कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो भी मेरे इस वुजू की तरह वुजू करेगा और उसके बाद दो रकत अदा करेगा और उनकी अदायगी के वक्त कोई ख्याल भी दिल में नहीं लाएगा, यानी पूरे खुशू खुजू कॉन्सेंट्रेशन और तवज्जो के साथ करेगा, तो उसके सबका तमाम गुना बख्श दिए जाएंगे। ये तहय्यतुल वुजू की खुशखबरी यहां पर है। और तहय्यतुल वुजू की दूसरी जो मैंने आपको खुशखबरी थी वो हजरत बिलाल के हवाले से बताई। और वैसे भी पता चल रहा है ना, अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्नल हसनत युज़हिबन सय्यात, कुछ नेकियां ऐसी हैं जो गुनाहों को ले जाती हैं। तो एक नेकी कौन सी है? वुजू की नेकी। ये गुनाहों को मिटाती और झाड़ती और गुनाहों की बख्शिश का जरिया बनती है। वुजू की फजीलत भी पता चल रही है, वुजू का तरीका भी पता चल रहा है, फिर पता चल रहा है कि सहाबा इकराम अपने वुजू को लोगों को वुजू सिखाने के लिए बड़ी पेंस लेके एक्चुअली डेमोंस्ट्रेट करते थे, और डेमोंस्ट्रेशन में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से ना एक्सीड करते थे ना कमी करते थे। अच्छा जनाब, इन तीनों बाब को, बाब नंबर 17, 18, 19 को अगर देखें तो फिर ये पता चल रहा है कि वुजू के अज़ा को एक दफ़ा भी, दो दफ़ा या तीन दफ़ा, सारी चीज़ें परमिसिबल हैं। एक दफ़ा भी धोएंगे तो वुजू हो जाएगा, पाकी हासिल हो जाएगी और नमाज पढ़ी जा सकती है, दो दफ़ा के साथ भी और तीन दफ़ा के साथ भी। अगर मैं आपको हदीस का तसव्वुर समझा दूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक दफ़ा वुजू के अज़ा को धोना फ़र्ज़ है, एक दफ़ा वुजू के अज़ा को धोना फ़र्ज है, दो दफ़ा धोने से दोहरा अजर है, और तीन दफ़ा धोना अम्बिया की सुन्नत है। एक दफ़ा धोना फ़र्ज है, यानी उसके बगैर तो मामला ही नहीं होगा, दो दफ़ा धोने से दोहरा अजर है, और तीन दफ़ा अंबिया की सुन्नत है। ये क्या होगा, तीन दफ़ा धोना, ये अफजल होगा, मुस्तहिब होगा, और इससे अजर बढ़ जाएगा और गुनाहों की बख्शिश का इम्कान ज़्यादा हो जाएगा, वुजू के अज़ा की चमक बढ़ जाएगी और वो ज़ेवरात से आरास्ता किए जाने का इम्कान भी बढ़ जाएगा। हदीस नंबर 129 हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया मैं तुम्हें एक हदीस सुनाऊं, अगर कुरान में ये आयत ना होती ना तो वो हदीस मैं तुम्हें कभी भी ना सुनाता कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स अच्छी तरह वुजू करेगा और नमाज पढ़ेगा तो जितने गुनाह इस नमाज से दूसरी नमाज तक होंगे वो बख्श दिए जाएंगे। नमाज वुजू गुनाहों की बख्शिश का जरिया, एक वुजू से दूसरे वुजू तक के गुनाह, एक नमाज से दूसरी नमाज तक के गुनाह बख्श दिए जाते। और वो आयत क्या है? उस्मान ने कहा कि अगर ये आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 161 अल्लज़ीन यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनात, कि वो लोग जो रोशन निशानियां अल्लाह की बयान करते हैं, कुरान में बयान की गई हैं, उनको छुपाते हैं ना, अगर ये आयत ना होती ना तो मैं तुम्हें कभी भी ये हदीस ना बताता। सहाबा इकराम की हसासियत है, कुरान की आयत जब पढ़ते थे कि अल्लाह कहता है कि तुमने अगर हक को छुपा लिया तो फिर क्या है, अल्लाह ने वहां पे बताया ना उलाइका यलअनहुमुल्लाहु वयलअनहुमुल्लाइलून इल्लल्लज़ीना ताबू व असलहू व बय्यनू फौलाइका तुबू इलैह, कि जो लोग अल्लाह के अहकामात को बयान करने से, जो वाज़ेह अहकामात अल्लाह ने कुरान में बयान किए उनको बयान करने से रुकते हैं, उन पर अल्लाह भी लानत करता है और उन पर लानत करने वाले भी लानत करते हैं, सवाए उन लोगों के जो इन अहकामात को पढ़ने के बाद उनको बयान करने लग पड़ते हैं, तौबा करते हैं, इस्लाह करते हैं, बयान करने लगते हैं, ऐसों की अल्लाह तौबा कबूल करते हैं। तो इस आयत को पढ़ने के बाद वो जो वुजू की फजीलत है वो बता रहे हैं। और वैसे भी ये सहाबा किराम एहसास इसलिए थे ना कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, जो तुम तक पहुंच गया ना उसको लोगों तक पहुंचा दो। और हज्जतुल विदा के मौके पर आपने पहुंचाने के बाद, लोगों के पहुंचाने और तबलीग की गवाही लेने के बाद फरमाया था फल युबल्लिगुल गायब शायद, हम वो गायब लोगों को पहुंचाते। आपने हाथ उठा के दुआ की थी अल्लाह मसरूर और शादाब रखे उस शख्स को जिसने मुझसे मेरी बात सुनी और उसको लोगों तक पहुंचा दिया। तो ये अहकामात इलाही और अहदीस, और ये हदीस की खुशखबरियां और दुआएं, फिर सहाबा इकराम वो हदीस भी जानते हैं कि जिसके पास किसी बात का इल्म है और उसे सवाल किया गया और उसके बावजूद भी उसने ना बताया तो क़यामत के दिन उसके मुंह में आग की लगाम डाली जाएगी। इसलिए जो मसले और जो तालीमात और अहकामात उन तक पहुंच जाती थी ना, फिर वो लोगों तक पहुंचाते थे। तो आपसे भी यही दरख्वास्त करूंगी कि ये जो पैगाम आप तक पहुंचता है, ये जो रिकॉर्डिंग्स आप तक पहुंचती हैं, इनको लोगों तक पहुंचाया करें, इनको शेयर किया करें, बनफ्से नफीस बोल कर भी बताया करें, और जिनको लगता है कि मैं बोल नहीं सकती फिर वो शेयर कर लेगा तो इंशाल्लाह लोगों तक पहुंचाने का जरिया बन जाएगा।
باب نمبر 20 وضو میں ناک صاف کرنا. حدیث نمبر 130 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی وضو کرے تو اپنی ناک کو صاف کرے اور جو پتھر سے استنجا کرے تو تاک پتھروں سے کرے. ناک کی ہم ڈفرینٹ حالتیں دیکھ چکے ہیں اور میں نے آپ کو فجر کا بھی بتایا کہ آپ نے فرمایا کہ جو سو کے اٹھے وہ اپنی ناک کو اچھی طرح سے 3 دفعہ جھاڑ لے کیونکہ شیطان ناک کی جڑ میں رہتا ہے. باب نمبر 21 استنجا میں تاک ڈھیلے لینا. حدیث نمبر 131 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی وضو کرے تو اپنی ناک میں پانی ڈالے اسے صاف کرے, جو شخص پتھر سے استنجا کرے تو تاک پتھروں سے کرے, اور جب تم میں سے کوئی سو کر اٹھے تو پانی میں اپنا ہاتھ ڈالنے سے پہلے انہیں دھو لے کیونکہ تم میں سے کسی کو خبر نہیں کہ رات کو اس کا ہاتھ کہاں کہاں پھرتا ہے. اگر رات کو سوتے ہوئے شرمگاہ کو ہاتھ لگے گا تو ہاتھ میں گندگی اور ناپاکی اور نجاست ہے, پتہ ہی نہیں کیا ناپاکی کی چیز ہاتھ کو لگ گئی. تو برتن میں ڈال کے پورے پانی کو ناپاک اور پلید کرنے سے بہتر ہے کہ ایسی حالت میں جب ہاتھ کے پاک ہونے کا نہیں پتا تو اس کو پہلے برتن میں ڈالنے سے پہلے دھو لینا, حدیث کی تاکید ہے. باب نمبر 22 جوتوں پر مسا کرنے کی بجائے دونوں پاؤں کو دھونا. نعلین ولا یمسح, آپ نے مسا نہیں کیا. علل نعلین, آپ نے جوتوں پر مسا نہیں کیا. واضح طور پر حدیث ہے, آگے جا کر موزوں پر مسا کی حدیث ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ. حدیث نمبر 132 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ان پر کسی نے اعتراض کرتے ہوئے کہا میں نے دیکھا ہے, یعنی حضرت عمر رضی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 کام کرتے تھے اور ان 3 کاموں کو کسی نے دیکھا اور انہوں نے انہیں کراس کوسچن کیا کہ آپ یہ 3 کام کیوں کرتے ہیں حالانکہ باقی لوگ تو ایسا نہیں کرتے. جب کچھ لوگ ایک کام ہوتے ہوئے دیکھتے تھے تو اندھا دھند پیروی نہیں کرتے تھے, اس کی لاجک, اس کا پروف مانگتے تھے کرنے والے سے. کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ حجر اسود اور رکن یمانی کے علاوہ بیت اللہ کے کسی کونے کو ہاتھ نہیں لگاتے. آپ سپتی جوتی پہنتے ہیں, سپتی کہتے ہیں بغیر بالوں والی جوتی, آپ سپتی جوتی پہنتے ہیں اور زرد خضاب استعمال کرتے ہیں. نیز مکہ میں دوسرے لوگ تو ذوالحج کا چاند دیکھتے ہی احرام باندھ لیتے ہیں مگر آپ 8ویں تاریخ تک احرام نہیں باندھتے. یعنی یہ 4 باتیں انہوں نے کہیں کہ آپ ہی کام ایسے کیوں کرتے ہیں حالانکہ میجورٹی آف پاپولیشن اس کے علاوہ دوسرے کام کرتی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا بیت اللہ کے کونوں کو چھونے کی بات تو یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں یمانی رکنوں کے علاوہ دوسرے رکن کو ہاتھ لگاتے نہیں دیکھا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اصل میں بات کیا بتائی کہ انہوں نے کہا کہ میرے ہر کام جو بھی میں کرتا ہوں اس کی بنیاد سنت ہے, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے کرتے ہوئے دیکھا نا میں تو ویسے کرتا ہوں, اپنے ارد گرد برادری کو, اپنے دوستوں کو, عزیز و قارب کو جو کرتے ہوئے دیکھتا ہوں وہ میرے لیے پیمانہ نہیں ہے, میرے لیے پیمانہ یا وہ ہے جو اللہ نے حکم دیا یا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا. تو انہوں نے کہا کہ میں حرم کے خانہ کعبہ جو میں اتنی محبوب ہے اور اتنی ہم سب کو عزیز ہے اس کے باوجود میں صرف انہی کونوں کو ہاتھ لگاتا ہوں اپنے طواف کے دوران جن کو میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہاتھ لگاتے ہوئے دیکھا ہے. وہ کہتا نا لائک فادر لائک سن. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بھی فرماتے تھے نا حجر اسود کو مخاطب کر کے, اے حجر اسود تو ایک سیاہ پتھر ہے, تو ایک سیاہ پتھر ہے, اگر تجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسا نہ دیا ہوتا تو میں بھی تجھے کبھی بوسا نہ دیتا. تو حضرت عبداللہ بن عمر بھی بس انہی کونوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. یہ 2 کونوں میں ہاتھ لگانے کا تصور جو ہے اسے استلام کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ حرم اب کرنٹلی جو ہے جب فائنل تعمیر ہوئی تو اسکوئر ہے اور اسکوئر کی بنیاد پر اس کے 4 کونے ہیں. 2 کونے جو ہیں, ایک کونا تو وہ جو حرم کے دروازے ملتزم کے ساتھ ہے جہاں پہ حجر اسود نصب ہے, اور دوسرا اس کے ساتھ والا جو ہے اس کو رکن یمانی کہتے ہیں. اس کے اپوزٹ جو 2 کونے ہیں ان کو رکن شامی کہتے ہیں بیکاز یہ شام کی طرف ڈائریکٹڈ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں یمانی کونوں کے اوپر استلام کرتے تھے طواف کے دوران. طواف کا آغاز جو ہے وہ تو حجر اسود کے استلام سے ہوتا ہے نا. حجر اسود کے استلام کا طریقہ انشاءاللہ کتاب الحج میں وضاحت سے بات ہوگی, لیکن حجر اسود کا استلام یہ وہ ہے جس سے طواف کا آغاز ہوتا ہے, اور ہر چکر کے آغاز پہ, 7 چکر ہیں نا طواف کے, تو ہر چکر کے آغاز پر بھی حجر اسود کا استلام ہوتا ہے. حجر اسود کے استلام کے کیا کیا طریقے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. سب سے زیادہ جو افضل اور مستحب ہے حجر اسود کو بوسا لینا,
बोसा लेने के बाद बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, अगर बोसा नहीं ले सकते तो उसको हाथ लगा के हाथ को बोसा लेना और फिर दुआ पढ़ना, ये दूसरा तरीका। अगर ना बोसा ले सकते हैं ना हाथ लगा के बोसा ले सकते हैं तो फिर हाथ से इशारा करना और या छड़ी से इशारा करना। ये चार तरीके हैं हजर अस्वद के ऊपर इस किनारे और कोने के इस्तलाम के, ये तवाफ के आगाज में करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। इसके बाद तवाफ के दौरान आप बाकी दोनों कोनों का इस्तलाम नहीं करते थे, फिर जो आखिरी और चौथा कोना रुकने यमानी है इस पर भी आपने इस्तलाम किया, लेकिन इस रुकने यमानी पर आपके इस्तलाम का सिर्फ एक तरीका सुन्नत से साबित है, इसको बोसा लेना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। चाहे वो एक्सेसिबल था लेकिन आप रुकने यमानी पर बोसा नहीं लेते थे, इसको हाथ लगाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है, लेकिन हाथ लगाने के बाद उसको बोसा देना भी सुन्नत से साबित नहीं है। अगर हाथ ना लगा सकें तो हाथ से या छड़ी से इशारा करना भी सुन्नत से साबित नहीं है। तो वो जो चार तरीके हजरे अस्वद पर इस्तलाम के हैं उनमें से सिर्फ एक तरीका कि उसको हाथ लगाया जाएगा, ये ही वाहिद तरीका है रुकने यमानी पर इस्तलाम का, और इसी की पैरवी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला करते थे। फिर उन्होंने कहा कि रहा सिप्ती जूती के बारे में, तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि वो जूते पहनते थे जिन पर बाल नहीं थे, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बेबालों वाली जूती यानी सिप्ती जूती पहनते थे। असल में इसमें भी ये है कि जो बालों वाली जूती होती है, एक तो उसके अंदर गंदगी और नजासत के लग जाने का इम्कान होता है, फिर गंदगी और नजासत पलीदगी लग जाए तो उसका दूर होना भी मुश्किल होता है, फिर दूसरी ये कि ये ज़रा थोड़ी सी महंगी होती है, इनमें इसराफ और ज़िया भी आ जाती है, फिर एक रिया दिखावा तकब्बुर का इम्कान होता है। तो आपकी ज़िंदगी में तो सादगी है, आजी है, इनकिसारी है, सहूलत है, पाकी और तहारत है, तो जो चीज़ वो ज़्यादा आसान कर देती है इन सारे फैक्टर्स को, आप प्रैक्टिकली उन चीज़ों को अडॉप्ट करने नज़र आते हैं। फिर आपने फरमाया कि आप वुजू करते थे और फिर इन पे आप वुजू फरमाते थे, लिहाजा मैं इन जूतों को पसंद करता हूँ, रहा जर्द रंग का खिजाब, तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही खिजाब लगाते हुए देखा। हमें पता चलता है कि हयात तैयबा में आपके सर और दाढ़ी मुबारक के सारे बाल सफ़ेद नहीं हुए थे, बहुत थोड़े से बाल आपके सफ़ेद होते थे, लेकिन आप जर्द या सुर्ख रंग का मेहंदी वगैरह का खिजाब लगाते थे। और सहाबा फरमाते हैं ना शमाइल तिरमिज़ी में आपका हुलिया मुबारक जहाँ बयान किया जाता है कि आपके जो सर के और दाढ़ी के बाल हैं उसमें जर्द रंग के या सुर्ख रंग के कुछ तार नजर आते थे, बाकी आपके सारे बाल सफ़ेद नहीं थे पूरे के पूरे। और स्याह खजाब के बारे में हदीस के अल्फाज मौजूद हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले वो लोग होंगे जो स्याह कबूतर के सीनों की तरह का खिजाब करेंगे, क़यामत से पहले कुछ लोग होंगे जो स्याह कबूतर के सीनों की तरह, यानी स्याह ब्लैक पिजन्स जो होंगे उनके सीनों के बालों पर जो ब्लैक रंग होगा उस रंग का खजाब करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। गोया बहुत डार्क ब्लैक कलर का खजाब करना इस हदीस की रूह से हराम तो नहीं लेकिन मकरूह है, ये नापसंदीदा और मकरूह है। इसके अलावा किसी और रंग का खिजाब किया जा सकता है, चाहे वो ग्रे है, चाहे वो ब्राउन है, किसी और रंग का खिजाब किया जा सकता है, लेकिन आपने स्याह रंग के खिजाब को नापसंद फरमाया है, ये मकरूह होगा कुछ की नज़र में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खजाब लगाते देखा, इसलिए मैं भी इसी रंग को पसंद करता हूँ। गोया पसंद का पैमाना क्या है, जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया उसको सहाबा ने पसंद किया। एहराम बांधने की बात है कि मैंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त तक एहराम बांधते देखा ही नहीं जब तक आपकी सवारी आपको लेकर नहीं उठती थी, यानी 8वीं तारीख तक। अगर हम देखते हैं तो जब हज तमत्तो होता है, यानी पहले उमरा करने के बाद एहराम खोल देते हैं और फिर जब हज का एहराम अपनी रिहाइश गाह ही से बांधते हैं, तो ये हमें पता चलता है कि मनासिक हज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पहली ज़िलहज पे एहराम बांधने का नहीं कहा था। 8 ज़िलहज को अपनी रिहाइश गाही से हाजी गुसल करता है, हत्तुल इम्कान पाकी और तहारत हासिल करता है, नफल पढ़ता है और फिर नियत करने के बाद एहराम अपनी रिहाइश गाह से ही बांधने के बाद तलबिया यानी लबैक पुकारते पुकारते मिना के मैदान की तरफ रवाना होता है और मिना के मैदान में उसको जवाल से पहले पहुँचना है और जोहर की नमाज वहाँ अदा करनी है।
तो ये सारा काम जब करना आठ को है, तो पहली जिलहज को एहराम पहनकर, आपको पता है एहराम की कितनी पाबंदियां हैं, तो बेवजह के अपने आप को मुशक्कत में डालने की बात है, और वैसे भी ये सुन्नत के मुताबिक नहीं है। बाब नंबर 23, वुजू और गुसल में दाईं जानिब से शुरू करना। हदीस नंबर 133, हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जूता पहनना, कंगी करना, तहारत करना, अलगर्ज हर जी शान काम की इब्तिदा दाईं जानिब से करना अच्छा मालूम होता था। एक बात तो दाएं और बाएं के हवाले से मैंने पहले भी बता दी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तंजा करना और शर्मगाह को छूना बाएं हाथ से कहा और दाएं हाथ से मना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिफ्जाने सेहत के असूलों के लिए और प्रिवेंशन का तसव्वुर, हेल्थ का सिखाने के लिए आपने गोया हाथ ही अलग कर दिए। हाँ, रफाए हाजत के लिए और शर्मगाह को छूने के लिए लेफ्ट हैंड को स्पेसिफाई कर दिया, और खाना पीना, कंगी करना, बाकी हमारे डे टू डे जो सारे हम काम हैं उसके लिए राइट हैंड को मखसूस कर दिया। एक तो इसकी सबसे बड़ी वजह यह कि हम नॉर्मली राइट हैंडेड होते हैं, हम दाएं हाथ से काम करते हैं, ये नेचुरली भी दाएं हाथ ज़रा लेफ्ट हैंड के मुकाबले में ज़्यादा एक्सपर्ट होता है, ज़रा ज़्यादा ताकत होती है। आपको पता है ना, हर लोग दाएं हाथ से काम आसानी से कर सकते हैं, तो लिहाजा राइट हैंडेड लोगों के लिए राइट हैंड को प्री डोमिनेंट हैंड होने की वजह से एक तो सारे काम दाएं हाथ से इसलिए करवा दिए, और फिर जिसका दायां हाथ इनका हाथों इस हाथ के साथ नॉर्मल काम किए क्योंकि ये हमारा ज़्यादा मजबूत हाथ है, और जो कमज़ोर हाथ है उसके साथ वो दो काम अलग कर दिए। एक तो फितरत का ख्याल भी रखा जा रहा है, और फिर अहकामात जो हैं वो हिफ्ज़ाने सेहत के भी हैं। आप देखें कि हालांकि इस्तंजा के बाद और शर्मगाह को धोने के बाद वुजू करना, हाथ धोने का तरीका तो है, बट डिस्पाइट दैट एन मुमकिन है कि कुछ हाथों के ऊपर लगा रह जाए, कुछ नहीं तो नेल्स के अंदर, स्किन क्रीजेस के अंदर कुछ रह जाए। हालांकि हर हफ्ते जुम्मे के जुम्मे नाखून काटने का भी सुन्नत, आप देखते हैं कितनी छोटी छोटी चीज़ें हेल्थ टिप्स हैं जो सुन्नतों में हैं, लेकिन स्टिल बियॉन्ड दैट हाथ धोना भी सिखा दिया गया, इस्तिंजा करने के बाद वुजू में भी धोना सिखाया गया, नाखून काटने को भी सुन्नत बताया गया, लेकिन डिस्पाइट दैट मजीद पाकी को इंश्योर करने और हेल्थ टिप्स देने के लिए कहा हाथ ही अलग रख लो ताकि मिक्सअप ही कुछ ना हो। और हाथ जो अलग किया गया वो हमारी फितरी मामलात के हवाले से किया गया। और मैं ये बताती चलूँ कि कुछ लोग लेफ्टीज होते हैं, और प्रीडोमिनेंटली हमारा लेफ्ट ब्रेन का पार्ट जो है ना वो स्ट्रॉन्गर होता है, और इसलिए हमारा राइट हैंड स्ट्रांग होता है। कुछ लोग आप देखते हैं कि पैदाइशी तौर पर उनके लेफ्ट हैंड जो है वो मजबूत होते हैं और उनके राइट हैंड कमज़ोर होते हैं। तो ऐसे शख्स के लिए कोशिश शुरू में उस बच्चे के लिए जो सारा कुछ लेफ्ट हैंड से करता है कोशिश करनी चाहिए उनको गाइड करने की, उनको ट्रेन करने की, उनको याद दिलाने के लिए। कई दफ़ा सिर्फ फॉरगेटफुलनेस या आदत ना होने की वजह से वो बच्चा नहीं कर रहा होता, लेकिन अगर बारहा कोशिश के बावजूद वो बच्चा फिर लेफ्ट हैंड से ही करता है और वो इंसिस्ट करता है कि उसने लेफ्ट से करना है, तो फिर वी नीड टू बी रैशनल और बेजा का जबर ना करें। हो सकता है वो बच्चा हो ही लेफ्टी और हम उस पर जबर करते रहे। अगर वो बच्चा लेफ्टी है तो फिर सारे अहकाम रिवर्स हो जाएंगे, फिर वो राइट वाले काम उसको लेफ्ट से करवा दीजिए और लेफ्ट वाले काम उसको राइट से करवा दीजिए। वो जो हदीस में आता है ना कि शैतान बाएं हाथ से खाना खाता है, तो फिर उस शख्स के लिए हम ये नहीं करेंगे, वो अल्लाह की तरफ से वो लेफ्टी है, उसका प्री डोमिनेंट और स्ट्रॉन्गर हैंड उसका लेफ्ट हाथ है, तो फिर ऐसे के लिए हम हाथ की डिवीजन अलग कर देंगे और उसके काम फिर उसके दाएं हाथ के वाले बाएं हाथ से और बाएं हाथ वाले उसके दाएं हाथ से होने लग पड़ेंगे। इसमें जबर से भी कई दफ़ा रुकना है। मेरे वाले जो हैं उनका लेफ्ट हैंड बहुत स्ट्रांग था, और वो अपने बचपन का वाकया बताते हैं, कहते हैं कि मैं जब खाना खाता था, बिकॉज आई वॉज अ लेफ्टी, मुझे अपनी ज़िंदगी में भी याद है कि वो जो भी काम करते थे, वो यहाँ तक कि गार्डनिंग करते थे, तो उन्होंने वो अपनी खोदने वगैरह के जो आलात बनाए हुए थे वो अलग बनाए हुए थे, वो अपने लेफ्ट हैंड से काम करते थे बिकॉज दैट वॉज इज डोमिनेंट हैंड। तो अपने बचपन का वाकया बताते हैं, कहते हैं कि मेरे दादा जो हैं वो मेरे साथ बैठे हुए होते थे और वो मुझे लगातार मेरे लेफ्ट हैंड से खाने से मना करते थे और मेरे राइट हैंड से खाने की ताकीद। करना चाहिए, जरूर करना चाहिए, और ये बुजुर्गों के करने का काम है कि हमने सुन्नतें इनकलकेट करनी है और एजुकेट करनी है, लेकिन फिर उसमें एक रैशनैलिटी को जरूर रखना है और उसमें फिर उस बच्चे की सलाहियतों को भी देखना है। और फरमाते हैं कि जब मैं, वो बताते हैं कि जब मैं नहीं कर सकता था तो फिर वो क्या करते थे, खाने के वक्त मेरा जो लेफ्ट हैंड है वो चारपाई से बांध छोड़ते थे।
कि ये सीधे हाथ से खाए, और कहते कि मुझे जितना बेजार हो के और जितना रो रो के मैं खाना खाता था बचपन में मुझे याद है। तो बहरहाल इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिकल और रैशनल होना बस औकात ज़रूरी होता है। और ये तो लेफ्ट और राइट के हवाले से कि हाथ हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए सुन्नत के हवाले से, लेकिन वैसे आप हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हर जो जी शान काम है उसको आप स्टार्ट राइट साइड से करते थे। मसलन अगर हम देखते हैं तो सारे कामों का आगाज़ जो है वो राइट साइड से, कुर्ता पहन रहे हैं तो पहला दायां बाजू है, मोज़े शूज़ पहनते वक्त, फिर इस तरह जब हम वॉशरूम से निकल रहे हैं, फिर जब हम मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं, सवारी पे चढ़ रहे हैं, कंघी की जा रही है, गुस्ल के सारे मरहलों में, वुज़ू के सारे मरहलों में राइट फर्स्ट, राइट जो है, और फिर जब सोते वक्त हैं तब भी हम दाएं हाथ पर सो रहे हैं, तो सारी चीज़ों में राइट जो है उसको पहले किया जा रहा है और लेफ्ट जो है वो उसको बाद में किया जा रहा है। इसको मोटा मोटा इसीलिए कर दिया गया ताकि सबको याद रहे कि हर काम जो है उसको राइट को पहले से करना है। अलबत्ता जब हम मस्जिद से निकलते हैं तो हमने लेफ्ट फुट पहले रखना होता है, और जब हम वॉशरूम में दाखिल होते हैं तब हमें लेफ्ट फुट अंदर पहले रखना होता है। और ये छोटी छोटी चीजें जब हम याद रखते हैं और हम अपनाते हैं तो फिर क्या फर्क पड़ता है? ये फर्क पड़ता है कि हमारा वो एक एक कदम और एक एक अमल जो इतनी प्रिसीजन से सुन्नत के मुताबिक होता है वो हमारे लिए क्या बन जाता है? इबादत बन जाता है, नेकी और अजर के सवाल और रसूल का जरिया। और फिर ये छोटी छोटी सुन्नतें जब राइज होती हैं तो इंशाल्लाह बड़ी सुन्नतों पर अमल करना आसान और सहल और मुमकिन हो जाता है। बाब नंबर 24, जब नमाज का वक्त आ जाए तो पानी तलाश करना, हदीस नंबर 134। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने बयान किया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में देखा कि नमाज असर का वक्त हो चुका था, लोगों ने वुजू के लिए पानी तलाश किया मगर ना मिला। गोया पहली बात यह समझ में आ रही है, नमाज का वक्त हो जाए पानी ना मिले तो खुद से खुद ये नहीं कहना नहीं मिल रहा नमाज ही छोड़ दें चलो, नहीं ये भी नहीं होगा। दूसरी बात यह कि पानी नहीं मिल रहा चलो चलो तयम्मुम कर लें, नहीं, पहले पानी को तलाश करने की कोशिश करनी है, पूरी एफर्ट करनी है, और फिर उसके बाद अगर नमाज का वक्त गुजरने वाला हो और फिर पानी ना मुयस्सर हो तो फिर कोई मामला वैसा किया जाएगा, फौरन ही तयम्मुम और इन चीज़ों की तरफ जंप नहीं करेंगे। उन्होंने वुजू के लिए पानी तलाश किया मगर ना मिला। आखिरकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक पानी एक बर्तन में वुजू के लिए पानी लाया गया तो आपने अपना हाथ मुबारक इस बर्तन में रख दिया और लोगों को हुक्म दिया कि इससे वुजू करें। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा कि पानी आपकी उंगलियों के नीचे से फूट रहा था यहां तक कि सब ने वुजू कर लिया। इससे मिलता जुलता वाकया ना हयात तैयबा में एक से ज्यादा मौकों पर मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर जो लोग हैं जिन्होंने वुजू किया उसकी तादाद नहीं बताई गई, आगे जाकर हम देखते हैं तो उनकी तादाद जो है वो 80 बताई जाएगी, कहीं पे 30 बताई जाएगी। बहरहाल बहुत से लोगों ने वुजू कर लिया, असल में ये मौजजा था, ये आरजी मौजजात थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हयात तैयबा में दिए गए थे। पिछले नबियों को तो मौजजात दिए गए थे ना, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को परिंदों की बोलियां, जानवरों चींटियों वगैरह की बोलियां समझ आती थी, उनके कब्जे में जिन्नात थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वो यद बैदा, वो चमकता हुआ हाथ, और फिर वो असा, वो लाठी, फिर इसी तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मौजजात तिब के दिए गए थे, वो मादरजात अंधे की आंखों पर हाथ मारते थे उसकी बिनाई आ जाती थी, मुर्दा को जिंदा कर देते थे, बरस के मरीज के ऊपर हाथ फेरते थे तो उसकी शिफा हो जाती थी, लोगों को बताते थे कि उनके घरों में क्या जखीरा है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई मुस्तकिल मौजा नहीं दिया गया था, आरजी मौजा जिंदगी में थे। जैसे ये एक मौजा नजर आता है, इसके अलावा भी ये इस तरह का मौजा पानी का वुजू के लिए नजर आता है। फिर आपने अपना लोआबे दहन हजरत अबू बकर सिद्दीक के, वो जब कोई जहरीली चीज काटी थी लगाया उनका दर्द काफूर हो गया, फिर आपने लोआबे दहन हंडिया में डाला, आपने लोआबे दहन आटे में डाला उसमें बरकत होगी। तो ये आरजी से मौजात थे। जो एक मौजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया था वो कौन सा है? कुरान करीम। अल्लाह इस मौजे को लेकर हमें कुरान और हदीस की दावत को लेकर निकलने और पूरी दुनिया पर इस्लाम को गालिब करने में अपना किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमाए। बाब नंबर 25, जिस पानी से आदमी के बाल धोए जाएं उसका पाक होना, हदीस नंबर 135। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज में अपना सर मुंडवाया तो सबसे पहले हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्होंने आपके बाल ले लिए।
हज़रत अनस की वालिदा हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं, दो सहाबियात जो मदीना से मक्का हिजरत से पहले बैत उकबा सानिया में गई थीं, एक हज़रत उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खातून उहद और दूसरी हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद हकीकी वालिद फौत हो गए। हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अबू तलहा के निकाह के पैगाम को कबूल किया और ये बेहतरीन हक महर लिया था ना इन्होंने, अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कबूल इस्लाम को कहा था कि अगर आप मुझे कबूल इस्लाम में अगर आप मुझे निकाह में हक महर के लिए कबूल इस्लाम का तोहफा दें तो मैं आपके साथ निकाह कर लूँगी। तो ये शोहर के साथ बेहतरीन कबूल इस्लाम का हक महर लिया और अपने बेटे को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया था कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे अनस को अपना खादिम बना लीजिए। ये खादिम रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और ये वाक्या हजतुल विदा का बयान करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुंडवाया। हज में हलक भी है कसर भी है, मुंडवाना भी है और कुतरवाना भी है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, आपने मुंडवाया। गोया मुंडवाना अफसल भी है और मुंडवाना सुन्नत मुअक्कदा भी है। और फिर जब आपने मुंडवाया तो रावी फरमाते हैं कि आपने पहले अपने दाएँ सर पर सर मुंडवाया, गोया यहाँ पर भी आपने दाएँ से आगाज़ की, कंघी का आगाज़ भी दाएँ से और सर मुंडवाने का आगाज़ भी दाएं से। और रावी कहते हैं कि जब आपने दायां हाफ जो है वो मुंडवाया तो आपने वो अपने बाल जो हैं वो हज़रत अबू तलहा को, हज़रत अनस के जो स्टेप फादर है ना, उनको दे दिए। और फिर जब आपने ये हज़रत अबू तलहा ने अपने पास रख लिए, फिर जब उन्होंने अपना बायां सर मुंडवाया तो वो भी बाल ना उन्होंने हज़रत अबू तलहा को दे दिए और ये बाल हज़रत अबू तलहा ने हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दिए। और फिर हज़रत उम्मे सुलैम से वो हज़रत अनस के पास आए और हज़रत अनस से फिर उनके आज़ाद करदा ग़ुलाम और फिर हज़रत इब्ने सीरीन रज़ी रहमतुल्लाह के पास आए। हज़रत इब्ने सीरीन बहुत बड़े मुफस्सिर कुरान थे, ताबईन के दौर बहुत ज्यादा अहादीस भी इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह से मरवी थी। लेकिन इब्ने सीरीन कौन है, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला उनके आजाद करदा गुलाम के बेटे। वाह भाई, इन लोगों के गुलामों के बेटे जो है ना, वो भी इतने बड़े उलमाए दीन, इतने बड़े मुफस्सिरीन कुरान और इतने बड़े मुहद्दिसीन हदीस थे। इस्लाम उस दौर में तमाम तबकों और सतहों में फैल गया था। तो इब्ने सीरीन के पास ये मुंह मुबारक थे। अब गोया ऐसे दो बातें समझ में आती हैं, एक तो बाल पाक हैं, अगर ये बाल ना पाक होते तो आप ना देते। बाल पाक हैं, इंसानों के बाल पाक हैं तो जानवरों के बालों के बारे में राय क्या है। कुछ लोगों की, कुछ आयमा और फुकहा की राय यह है कि हलाल जानवरों के बाल पाक हैं लेकिन हराम जानवरों के बाल नापाक हैं। असल में बालों के पाक या नापाक होने का तसव्वुर समझना इसलिए ज़रूरी है कि ये समझा जा सके कि क्या जानवरों के बालों से रस्सी वगैरह बटना या रग्स बनाना या उनसे ऊन या सफूफ या वूल वगैरह के लिए यूज़ करना जायज़ है कि नहीं। तो फिर कुछ की राय यह है कि हलाल जानवर जो हैं उनके बाल पाक हैं लेकिन हराम जानवरों के बाल नापाक, लेकिन अक्सर आयमा की राय इसके बरखिलाफ है और वो अपने जवाज के लिए जो हदीस का वाक्या बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा मुर्दा बकरी के बच्चे के पास से गुजरे और आपने मालिक से कहा कि तुमने इसकी खाल को क्यों इस्तेमाल ना किया। मालिक ने कहा कि यह तो मुर्दा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुर्दार की खाल हराम नहीं, इसलिए हराम नहीं कि जानवर की खाल को उतरने के बाद दबागत यानी जो टैनरीज में से ट्रीट किया जाता है और एसिड्स के साथ उसको हाइड्स की ट्रेनिंग के लिए ट्रीटमेंट के लिए ट्रीट किया जाता है तो दबागत की वजह से उसकी हुरमत निकल जाती है। तो अगर हराम मुर्दार भी तो हराम है, तो अगर मुर्दार हराम की खाल इस्तेमाल की जा सकती है तो इससे फिर आयमा का जवाज है कि हराम जानवर के बाल भी हलाल हैं। तो हराम जानवरों की स्किन पहनना, जैसे स्नेक स्किन के बारे में पूछा जाता है या कुछ जानवरों के फेदर्स और उनकी वूल्स का पूछा जाता है, वो हलाल और जायज़ है। दूसरा तसव्वुर जो है वो मुँह मुबारक के हवाले से है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक को अपने पास रखना गलत नहीं है। सहाबा ने रखे, एक ने अगले को पास किए, ताबईन तक पास होने का तज़किरा, आपने दिए भी, उन्होंने रखे भी, लेकिन ये रखने का मकसद असल में दुरुस्त होना जरूरी है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नियतों पर है। आपने देते वक्त ना, आपने देते वक्त ये कहा था ना लेने वालों ने उस काम के लिए इस्तेमाल किया था। आपने ये नहीं फरमाया था कि ये मेरे मुंह मुबारक रख लो,
ये गोल गोल के बीमारों को शिफा के लिए पिलाना, इनको अपने घरों में नसब रख लेना, ना तुम्हें जादू दूध भूत प्री सताएंगे, ना तुम्हें बीमारी आएगी, तुम्हारे कारोबारों में भी तरक्की होगी, ऐसा कोई मामला नहीं था। ना आपने ये ताकीद करते हुए ये दिया और ना सहाबा ने इसके लिए लिया। सहाबा ने लिया था मोहब्बत और अकीदत और आपके कुर्ब के एहसास के लिए, और उन्होंने सिर्फ उस मोहब्बत और अकीदत के एहसास के लिए रखा था। इनमें से किसी ने बरकत के लिए नहीं रखा था, ना इन्होंने बरकत के लिए इस्तेमाल किया था। वो सहाबिया का तस्करा है कि आप उनके घर तशरीफ ले गए और आपने मशकीजे को मुंह लगाया, आपने पानी पिया और उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद मशकीजे के मुंह को काट के अपने पास रख लिया। ये अकीदत है, मोहब्बत है, आपके कुर्ब का एहसास है, आपके आपके लब मुबारक के लम्स वाली चीज को अपने पास रखने का एहसास है। ये तबर्रुक और बरकत के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। इनमें से किसी ने ना रखा और ना अगले को ताकीद की कि इसको रखना, तबर्रुक के लिए रखना, यानी अगर ये हमारे पास होगा तो हम बीमार नहीं होंगे या हमारी बीमारी से शिफा हो जाएगी, हमारी दुकान के अंदर हुआ तो कारोबार में बढ़ोतरी होगी या खसारे से बच जाएंगे, या ये कि इसके जरिए बरकत होगी और नुकसानात नहीं आएंगे। ये तबर्रुक है। बरकत देने वाली जात अल्लाह की है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। अगर इसको किसी चीज के साथ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक के साथ, आपकी गुदड़ी के किसी टुकड़े के साथ, आपके नालैन मुबारक के साथ, नालैन मुबारक के नक्श के साथ, किसी चीज के साथ, खाना काबा के गिलाफ के टुकड़े के साथ, किसी चीज के साथ एसोसिएट कर लिया तो अल्लाह की सिफात और अल्लाह के इख्तियारात में शिर्क है। ये तबर्रुक का तसव्वुर शरीयत का रंग नहीं है। अल्लाह हमें अकीदे को दुरुस्त रखने, अल्लाह हमें शिर्क को पहचानने, अल्लाह हमें बिद्दतों से इज्तनाब करने, सुन्नत और हदीस के अहकामात को मानने समझने और उनको पूरी तरह अपनाने और उससे तजावुज से इज्तनाब करने की तौफीक अता फरमाए। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين।